Hello students, so in the last videos we have covered GST, we have covered customs. Now I am taking this update on the common topics. What we do during the lectures, of course we have given one GST book that is covered in part 1, that is the first video. Then we have given up on custom and common topics together. Customs I have covered in the previous video, correct? Now it is common topics. Common topics for the update, I divided into two parts. Part 1 I cover chapter still, refunds. Till refunds, of course, the refund chapter itself is the important one. But I have one thing. I am updating here. Chapter on advance rulings we have done. Now, of course, provisions relating to National Appellant Authority for Advance Ruling. Book mein, page number 200 pe diya hai. National Appellant Authority for Advance Ruling. Dekho, advance ruling mein humne kiya, you have to apply before authority for advance ruling. Aggrieved by the order, you apply before appellant authority for advance ruling. And then I told you, if two or more appellant authority have given a contradictory judgment for a SSE, third appeal lies before National Appellant Authority for Advance Ruling. But ye jo National Appellant Authority of Advance Ruling hai, Finance Act 2019 se introduced kiya hai, not in effect even till today also. Therefore, in our exam, National Appellant Authority for Advance Ruling is not applicable. Nay modules mein iske provision diye, but aapko refer karne ki zarurat nahi hai. For us, the Advance Ruling chapter is for two authorities only. Authority for Advance Ruling and Appellant Authority for Advance Ruling. Right? Classes mein humne Authority and Appellant Authority ke provisions kiye hain. I have given a brief background on National Appellant Authority, but now those provisions are not important, so you may ignore them. This is the only point which I have to update you in case of advance ruling. Then in common topics, we have a chapter on provisional assessment. Now understand, this topic is there in customs as well as in GST. Exam perspective, provisional assessment from customs perspective important. Regularly institute ask questions from provisional assessment in customs. Of course, we put customs in the import procedures also, correct, during the lectures. But I still want to cover this topic because this GST portion also will cover, as well as custom portion also. I'll give you a quick recap or a quick brief. In GST, provisional assessment is under 60. Book, if you refer, provisional assessment in GST is given on page number 207. 60 mein likha hai, क्यों हम प्रोविजनल असेसमेंट के लिए अप्लाई करते हैं? और ध्यान रखो, जीएसटी में क्यों पॉपुलर नहीं, अंडरस्टैंड? प्रोविजनल असेसमेंट के लिए हम अप्लाई करते हैं व्हेन वी हैव एनी डाउट और वी आर अनेबल टू सेल्फ असेस. सेक्शन 60 में लिखा है, फॉर एग्जांपल, इफ एनी असेसी हैज डिफिकल्टी और फेल्स टू डिटरमाइन वैल्यू और रेट ऑफ टैक्स. अगर कंफ्यूजन है किसी एसएससी को विद रिस्पेक्ट टू वैल्यूएशन, विद रिस्पेक्ट टू रेट ऑफ टैक्स, देन सेक्शन 60 सेज ही मे अप्लाई फॉर प्रोविजनल असेसमेंट. बट जीएसटी में अगर मुझे इनमें कंफ्यूजन है, तो ऑफ कोर्स आई कैन ऑलवेज गो फॉर एडवांस रूलिंग ऑल्सो, दो देर आर डिफरेंसेस. एडवांस रूलिंग में जाओगे तो ये दो ही लेवल है एंड देयर रूलिंग बिकम्स फाइनल. बट इफ यू कम इन प्रोविजनल असेसमेंट, यू आर आस्किंग
question to proper officer. If he answers according to you, it is good. If he do not answer according to you, then of course you can file appeal before the appellant authority, tribunal, high court, supreme court. So there are multiple layers. Jo yahan available nahi hai, wo plus keep in mind, अगर ऑलरेडी आपके अगेंस्ट कोई नोटिस या केस चल रहा है तो उस क्वेश्चन का एडवांस रूलिंग नहीं ले सकते, लेकिन अभी भी उस क्वेश्चन के लिए प्रोविजनल असेसमेंट में रिलेटेड क्वेश्चन के लिए आप अप्लाई कर सकते हो. यहां ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कभी भी मैं प्रोविजनल असेसमेंट में जा सकता हूं. इफ फेल टू डिटरमाइन ऑन माई ओन, आई फेल टू सेल्फ असेस वैल्यू रेट ऑफ टैक्स, देन असेसी मे अप्लाई for provisional assessment. Keep in mind, only SSC can apply, department cannot apply. So proper officer khud provisional assessment nahi kar sakta GST mein. SSC may apply if he fails to determine. Page number, as I said, 207 pe provisions diye hain. SSC apply kiya, then proper officer to give provisional order. Samjho assessee ko confusion hai, 12% or 18% rate of tax. Asking this question to proper officer, and proper officer to give provisional order, law says within 90 days from your application date. Keep in mind, you have applied for provisional assessment asking a question 12 or 18, he may answer or he may give a provisional order that you please pay 12, or may happen that he may answer you please pay 18. Generally proper officer will ask you to pay higher, but abhi wo jo bhi bol raha hai, that is on provisional. Of course proper officer may ask for submission of bond plus surety and security. अगर आपसे 18% भरवाएगा सिक्योरिटी नहीं भी हो, बट 12% अगर आप पे करोगे प्रोविजनली, तो देर इज अ रिस्क दैट 6% एडिशनल मेकअप. बॉन्ड में आप ये प्रॉमिस करते हो कि अगर कुछ एक्स्ट्रा भरने को आया तो ऑफकोर्स आई अंडरटेक टू पे द सेम, बट 90 डेज में ही पास द प्रोविजनल ऑर्डर. Now keep in mind, in these 90 days it is up to you what you are paying, 12 or 18. Agar aap 12 pay karte rahoge aur final orders 18 pe aa gaye, to of course 6% extra pay karna padega along with interest. Aur agar aap 18 pay kar rahe ho and final orders aage jaake 12% ke aaye, 6% extra aapne bhara, wo aapko refund mil sakta hai subject to Doctrine of unjust enrichment. यानी आपने पास ऑन कितना किया, अगर 18 पे कर रहे हो और 18 पास ऑन कर दिया तो फाइनल ऑर्डर भले ही 12% आए, आपको वापस 6% रिफंड नहीं मिलेगा. करेक्ट, दैट इज कवर्ड इन रिफंड चैप्टर. सो व्हाट विल हैपन, एज अ एसएससी आई अप्लाई, प्रॉपर ऑफिसर गिव्स मी अ प्रोविजनल ऑर्डर, ही मे आस्क मी टू पे 12, ही मे आस्क मी टू पे 18, आई कीप ऑन पेइंग दिस. जीएसटी लॉ सेज within 6 months from date of provisional order, jis din provisional order pass kiya uske 6 mahine mein proper officer to pass final order. Aur ab dekho ye jo final order hai, if it is not in your favor then this final order of course is appealable. Ab appeal file kar sakte ho before the appellant authority, appellant tribunal, supreme court, high court, like that. Ab final order aane ke baad, agar final order provisional order se higher side pe hai ya fir final order provisional order se kam hai, so may happen provisionally aapne itne mahine 12% bhara, final order says pay 18, you may go for appeal. Or assuming no appeals are filed, you are ready to pay, then of course you pay the differential, that is 6%, jo bhi tax banta hai for last 6 months or so, you pay the differential tax plus interest
interest at the rate of 18% per annum from date next after due date. अभी देखो जीएसटी में अगर आपने जनवरी में अप्लाई किया फेब में प्रोविजनल ऑर्डर आया दैट यू प्लीज पे 12% एंड आगे जाके मई में 18% आ गया तो आपने जैन फेब मार्च अप्रैल सबका 12% भरा है आई हैव टू पे 6% फॉर जैन फेब मार्च अप्रैल अब जनवरी का 12% 20 तारीख को आपने भर दिया 20th फेब भरना चाहिए था 18 सो जनवरी महीने में जितना कम टैक्स भरा वो आप भर रहे हो प्लस इंटरेस्ट भरना पड़ेगा 21st फेब से फेब मंथ में जो कम भरा वो आप पे करना है इंटरेस्ट लगेगा 21st मार्च से सो जीएसटी में इंटरेस्ट विल बी फ्रॉम द डेट नेक्स्ट आफ्टर ड्यू डेट ऑफ ईच मंथ करेक्ट और कब तक इंटरेस्ट लगता रहेगा टिल डेट ऑफ पेमेंट ऑफ डिफरेंसेस अब समझो किसी एसएससी ने अपील फाइल कर दी एंड अल्टीमेटली ही लॉस्ट द अपील देन देयर आफ्टर ही विल हैव टू पे 6% तो उसे तब तक दिस केस वेयर फाइनल ऑर्डर इज से एट 12% एंड प्रोविजनल ऑर्डर वॉज एट 18% सिचुएशन आती है इन दिस केस देयरफॉर एसएससी टू क्लेम रिफंड अब एसएससी को रिफंड क्लेम फाइल करना है अंडर सेक्शन 54 देयरफॉर रिफंड क्लेम फाइल करना पड़ेगा विद इन 2 years फ्रॉम फाइनल ऑर्डर का डेट 2 साल में आपको रिफंड क्लेम फाइल करना है अब ध्यान रखो हो सकता है आपने 18 लोगों से रिकवर भी कर लिया इसलिए डॉक्ट्राइन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट अप्लाइज तो आपको रिफंड नहीं मिलेगा कंज्यूमर वेलफेयर फंड में ट्रांसफर होगा लेकिन अगर आप प्रूफ कर दो कि आपने 18% रिकवर नहीं किया है तो आपको 6% वापस मिलेगा यू हैव टू प्रूव दैट बर्डन हैज नॉट बीन शिफ्टेड और अगर 2 लाख से ज्यादा रिफंड हुआ ये तो सीएस सर्टिफिकेट भी देना पड़ेगा जैसा हमने रिफंड चैप्टर में किया है अज्यूमिंग आपने 18% प्रोविजनली भरा फाइनल ऑर्डर 12% आ गया यू आर एलिजिबल फॉर 6% जो रिफंड है नाउ देयरफॉर इन दिस केस ऑफ कोर्स एसएससी टू गेट इंटरेस्ट ऑल्सो एसएससी टू गेट इंटरेस्ट वी आर एज्यूमिंग ऑलवेज 6% पर एनम इंटरेस्ट ओनली अनलेस क्लैरिफाइड करेक्ट जीएसटी में 9% का स्लैब भी है बट हम एज्यूम करते हैं हमेशा 6% ही मिलेगा एसएससी टू गेट इंटरेस्ट एट 6% पर एनम आफ्टर एक्सपायरी ऑफ अब इंटरेस्ट कब से मिलता है जीएसटी में आफ्टर एक्सपायरी ऑफ 60 days फ्रॉम डेट ऑफ फाइलिंग रिफंड एप्लीकेशन आपने रिफंड एप्लीकेशन फाइल की 60 days में रिफंड आ गया तो नो इंटरेस्ट 61st day से यू विल गेट इंटरेस्ट ये जीएसटी का प्रोविजनल असेसमेंट है वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इंपॉर्टेंट विल बी कस्टम्स का प्रोविजनल असेसमेंट करेक्ट विच आई वर डूइंग नाउ सो ये जीएसटी प्रोविजनल असेसमेंट है ऑफकोर्स जस्ट गो थ्रू दिस एंड appreciate the difference of this provisional assessment with provisional assessment of customs what we are doing now jo humne import procedure ke sath kiya hai in customs also customs mein the very first difference if I start provisional assessment and very important also in custom provisional assessment because customs mein advance ruling इंपोर्ट या एक्सपोर्ट बिजनेस स्टार्ट करने से पहले ही कर सकते हैं सो एनी इंपोर्टर और एक्सपोर्टर हैविंग डाउट्स मे हैव टू अप्लाई फॉर प्रोविजनल असेसमेंट ओनली प्लस कस्टम में एक और प्रोविजन है जो जीएसटी से अलग है एक्सपोर्टर इंपोर्टर मे अप्लाई फॉर प्रोविजनल असेसमेंट एंड एट टाइम्स प्रॉपर ऑफिसर मे ऑल्सो इंस्ट्रक्ट प्रोविजनल असेसमेंट ये जीएसटी में नहीं है कस्टम्स में इवन प्रॉपर ऑफिसर भी प्रोविजनल असेसमेंट इनिशिएट कर सकते हैं प्रॉपर ऑफिसर के पास भी राइट है कि वो प्रोविजनल असेसमेंट यू कैन से इनिशिएट कर सकते हैं
असेसी कब प्रोविजनल असेसमेंट के लिए अप्लाई करेगा? इंपोर्टर एक्सपोर्टर व्हेन अनेबल टू सेल्फ असेस द ड्यूटी लायबिलिटी, सेल्फ असेस द ड्यूटी लायबिलिटी। Now your container, for example, if you are an importer, your container is at port, you are unable to self-assess the duty liability. You may ask proper officer to give a provisional order, you will pay provisionally and clear your container. Later on, final orders may be passed. Proper officer may instruct provisional assessment. Abhi ye aisa case hai jahan assessee ne shayad self-assessment kiya hoga. He is sure that rate of tax is 10%. But proper officer is not sure. Proper officer is not putting an allegation that your 10% is wrong, but then he is also not sure. Aisa un cases mein hota hai jahan proper officer ko product ka chemical examination karna hai, nature check karna hai, HSN verify karna hai. So if proper officer is not sure about your self-assessment, he wants to further examine or गुड्स को लैब टेस्ट वगैरह के लिए भेजना है। अगर ऐसा केस है जहां प्रॉपर ऑफिसर को टाइम लगने वाला है, ऑफ कोर्स ही विल नॉट बी सच अनरीजनेबल पर्सन कि आपका कंटेनर रोक के रखे। ही विल रादर आस्क यू टू गो फॉर प्रोविजनल असेसमेंट। यहां आप खुद जाएंगे, यहां प्रॉपर ऑफिसर आपको इंस्ट्रक्ट करेंगे। इधर केस इंपोर्टर और एक्सपोर्टर को बॉन्ड देना होगा क्योंकि वो प्रोविजनली गुड्स रिलीज कर रहे हैं। प्लस प्रॉपर ऑफिसर में आस्क फॉर सिक्योरिटी और श्योरिटी, जैसे जीएसटी में किया था। एंड प्रॉपर ऑफिसर टू पास प्रोविजनल ऑर्डर। अब समझो कंफ्यूजन 10% और 15% का है, तो प्रोविजनल ऑर्डर 10% पे भी आ सकता है, 15% पे भी आ सकता है। अकॉर्डिंगली एज इंपोर्टर एंड एक्सपोर्टर आप पे करो टू पे प्रोविजनल ड्यूटी एंड क्लियर योर गुड्स। अब अगर कल भी ये गुड्स वापस एक कंसाइनमेंट आता है तो सेम वे आप प्रोविजनल पे कर दोगे 10 और 15, वट एवर इज बींग सेड, एंड यू क्लियर द गुड्स। Now custom is, if importer is unable to assess the duty liability, then of course provisional assessment ho gaya. Ab importer exporter ko apne documents submit karne hai, correct ki kya usko confusion hai, aur proper officer ko pure details provide karne hai. Agar proper officer hi further examine karna chahta hai to of course lab report or chemical report ये सब किया जाएगा। यहां असेसी को डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए 1 महीने का टाइम है, विच कैन बी एक्सटेंडेड ऑल्सो। बट टाइम लिमिट को याद रखने की जरूरत नहीं है। एक बार आपने सारे डॉक्यूमेंट्स दे दिए, या फिर अगर इस तरफ प्रोविजनल असेसमेंट हुआ तो प्रॉपर ऑफिसर के पास केमिकल रिपोर्ट लैब रिपोर्ट आ गई है। Now this time limit is important. Within 2 months now, after you submit all your documents or the lab report, chemical report, etc. has come, within 2 months now, proper officer to pass final order. Ab proper officer ko final order pass karna hai. Ab final order pass karenge, to of course situation again wo ho sakti hai jo GST mein hai. But understand, at least the difference is we'll get 2 months time only, correct? So ये जो 6 महीना है ये of course custom में नहीं है, but custom में भी अगर आपको लगता है final order आपके favor में नहीं है तो of course you may go for appeal against the final order. Keep in mind goods are already cleared, so you're not worried. अब समझो फाइनल ऑर्डर
15% पे आ गया, प्रोविजनली आपने 10% भरा है, सो फाइनल ऑर्डर इज मोर देन प्रोविजनल ऑर्डर. कस्टम लॉ सेज पे डिफरेंशियल ड्यूटी, अज्यूमिंग यू आर नॉट अपीलिंग एक्सेक्ट, प्लस इंटरेस्ट, बट कस्टम में इंटरेस्ट इज 15% फ्रॉम. अब ये जो जीएसटी है वहां हम ड्यू डेट से इंटरेस्ट लेते थे, बट कस्टम में इंटरेस्ट लेना है फ्रॉम फर्स्ट डे ऑफ द मंथ इन विच बिल ऑफ एंट्री वॉज प्रोविजनली असेस्ड. नाउ सी दिस इज इंपॉर्टेंट बिकॉज समझो इस केस में अगर मैंने अप्लाई जनवरी में किया और प्रोविजनल ऑर्डर फेब में आया तो मुझे इंटरेस्ट अभी 5% जो एक्स्ट्रा पे करना है 5% उस पे इंटरेस्ट फर्स्ट डे ऑफ द मंथ इन विच बिल ऑफ एंट्री वाज प्रोसेस्ड. सो मुझे इंटरेस्ट लगे फेब से उस महीने की पहली तारीख से जिस महीने में प्रॉपर ऑफिसर ने प्रोविजनल ऑर्डर पास किया टिल द डेट ऑफ पेमेंट ऑफ डिफरेंशियल ड्यूटी. सो इंटरेस्ट कैलकुलेशन कस्टम से थोड़ा सा जीएसटी से थोड़ा सा कस्टम में अलग होगा. सेम वे समझो आपने प्रोविजनली 15% पे किया बट फाइनल ऑर्डर 10% आया, कस्टम में अगेन 5% यू आर एलिजिबल टू क्लेम रिफंड, बट कस्टम ऑल्सो डॉक्ट्राइन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट एप्लीकेबल. सो शायद रिफंड नहीं भी मिले बट पास ऑन नहीं किया है तो रिफंड मिलेगा, बट कस्टम्स में असेसी नीड नॉट फाइल रिफंड क्लेम. असेसी को रिफंड क्लेम फाइल करने की जरूरत नहीं है, नीड नॉट फाइल रिफंड क्लेम, दैट इज टू से प्रॉपर ऑफिसर टू गिव रिफंड सुओमोटो. यस प्रॉपर ऑफिसर विल चेक डॉक्ट्राइन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट एंड अगर रिफंड मिला आपको तो कस्टम्स में एज इंपोर्टर और एक्सपोर्टर यू विल गेट इंटरेस्ट एट 6% पर एनम बट आफ्टर एक्सपायरी ऑफ 3 months rather than 60 days. 3 months फ्रॉम डेट ऑफ फाइलिंग रिफंड एप्लीकेशन नहीं होगा, रीजन मैंने रिफंड तो फाइल ही नहीं किया. सो फ्रॉम यानी फाइनल ऑर्डर के 3 महीने बाद आपको 6% इंटरेस्ट मिलने लगेगा. ये प्रोविजनल असेसमेंट है इन कस्टम्स. सो दोनों प्रोविजनल असेसमेंट कस्टम्स जीएसटी थोड़ा सा डिफरेंस है. कस्टम वाला इंपॉर्टेंट है एग्जाम में, जीएसटी नॉट दैट इंपॉर्टेंट, करेक्ट. सो यू टू बी केयरफुल बुक में इंटरेस्ट कैलकुलेशन वगैरह के क्वेश्चन दिए हैं दोनों ही केसेस में, जब फाइनल ऑर्डर कम हो या फाइनल ऑर्डर हायर साइड पे हो. सो प्लीज उस क्वेश्चन प्लीज रीड द एंटायर थ्योरी, स्मॉल चैप्टर बट रेलेवेंट वन इन एग्जाम, करेक्ट. ये प्रोविजनल असेसमेंट है. देन देयर आफ्टर द चैप्टर ऑन रिफंड्स इटसेल्फ एंड आई वॉन्ट टू कवर रिफंड इन कस्टम्स. ध्यान रखो रिफंड ऐसा चैप्टर है कॉमन टॉपिक्स में जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सिग्निफिकेंट चैप्टर है और कस्टम्स और जीएसटी दोनों में एप्लीकेबल है. जीएसटी रिफंड हमने इन डिटेल किए हैं, दो आई एम गोइंग टू कवर फ्यू पॉइंट इन जीएसटी रिफंड ऑल्सो टूडे बिकॉज जीएसटी रिफंड के नॉर्मल प्रोविजन से 5 mark क्वेश्चन November 2019 में आ गया है. सो जीएसटी रिफंड में भी कुछ 2-3 एडवांस्ड पॉइंट्स है जो हमें कवर करने चाहिए. बट बिफोर गोइंग टू जीएसटी कंसिडर रिफंड इन कस्टम. रिफंड इन कस्टम इज सेक्शन 27 ऑफ कस्टम्स एक्ट, वर्डेड आइडेंटिकल, कंसेप्चुअली आइडेंटिकल टू व्हाट जीएसटी लॉ सेज, बट ऑफ कोर्स सम फ्यू थिंग्स आर देयर व्हिच यू नीड टू अंडरस्टैंड एज अ कस्टम्स में
before assistant or deputy commissioner, you have to file refund within 1 year. ध्यान रखो जीएसटी में टाइम लिमिट 2 साल है. Within 1 year from relevant date के 1 साल के अंदर अंदर आपको refund claim file करना है. Refund chapter, of course, custom refunds is on page number 212 in the book. Page number 212. You have to file refund within 1 year from relevant date. अब देखो ध्यान से, ये जो 1 year का time limit है customs में, इसके कुछ exceptions हैं. For example, duty drawback under section 74. जब आप revise करोगे, तो वहाँ दिया है duty drawback refund claim है, लेकिन आपको 3 महीने में file करना है. याद रखना है वो 3 महीने कहां से स्टार्ट होंगे. रेलेवेंट डेट हमेशा याद रखनी है. ड्यूटी ड्रॉबैक जब 75 का रिवाइज करोगे ऑल इंडस्ट्री सेक्टर, तो उसमें लिखा है शिपिंग बिल इटसेल्फ इज इक्वल टू रिफंड क्लेम, तो कुछ रिफंड क्लेम फाइल करने की जरूरत. जस्ट नाउ हमने किया प्रोविजनल असेसमेंट अंडर सेक्शन 18. जब प्रोविजनल ऑर्डर फाइनल ऑर्डर से ज्यादा हो और आपने एक्स्ट्रा टैक्स भर दिया, अगेन वी हैव डन नो रिफंड एप्लीकेशन. अब रिफंड एप्लीकेशन ही फाइल नहीं करनी है तो कोई टाइम लिमिट. अपील चैप्टर में हमने पढ़ा था प्री डिपॉजिट, सो कस्टम्स में भी है प्री डिपॉजिट. अगर कभी प्री डिपॉजिट का रिफंड लेना है क्योंकि आप अपील जीत गए हो, तो कस्टम्स जीएसटी की तरह प्रिस्क्राइब कर नो रिफंड एप्लीकेशन. अभी हमने कस्टम्स में 26 ए कवर किया, करेक्ट इन दी वीडियो. 26 ए कवर्ड, रिफंड ऑफ एक्सपोर्ट ड्यूटी, रिफंड ऑफ इंपोर्ट ड्यूटी. इन प्रोविजंस में हमने पढ़ा था दैट टाइम लिमिट टू क्लेम रिफंड इज ओनली 6 मंथ्स. ये एक्सेप्शन है 1 साल के. बुक में 2 सेक्शंस और दिए एक्सेप्शन के, 28A 28B. इफ यू सी इन बुक पेज नंबर 212 के लास्ट में और 213 के फर्स्ट में दिया है, बट ये प्रोविजंस हमारे सिलेबस में एप्लीकेबल नहीं है, सो यू में इग्नोर, करेक्ट इग्नोर कर सकते हो 28A 28B. बट ये बाकी सारे प्रोविजंस याद रखने हैं. एन कस्टम्स में स्पेसिफिक कंसेप्ट ऑफ, अगर आपने कभी ड्यूटी प्रोटेस्ट में पे की है तो ऑफ कोर्स कभी भी रिफंड फाइल कर सकते हो, 1 साल का टाइम लिमिट रेलेवेंट नहीं है. कीप इन माइंड द प्रोटेस्ट पे किया तो रिफंड एप्लीकेशन फाइल करनी है, रिफंड टू बी अप्लाइड. बट सिर्फ रिलैक्सेशन क्या है, कभी भी अप्लाई कर सकते हो, देयर इज नो टाइम लिमिट फॉर एप्लीकेशन, नॉट इवन विद इन 1 ईयर ऑल्सो. कस्टम्स में ये रिफंड है, देयरफॉर जो एक्सेप्शनल केसेस है, करेक्ट, ऐसे हमने जीएसटी में भी एक्सेप्शन किए थे. बाकी सारे रिफंड कितने टाइम में अप्लाई करने हैं, यू हैव टू अप्लाई विद इन 1 ईयर फ्रॉम रेलेवेंट डेट. अब रेलेवेंट डेट क्या होगी कस्टम में, इफ रिफंड इज ड्यू टू कोर्ट और एनी अथॉरिटीज ऑर्डर, अगर रिफंड किसी कोर्ट या अथॉरिटी के ऑर्डर के बेसिस पे है, तो यू हैव टू क्लेम विद इन 1 ईयर फ्रॉम डेट ऑफ सच ऑर्डर. आप ऑर्डर के 1 साल के अंदर अंदर रिफंड ले सकते हैं, करेक्ट, दिस सिमिलर टू व्हाट वी हैव गिवन इन और व्हाट वी हैव डन इन जीएसटी. सो इफ रिफंड इज ड्यू टू कोर्ट और अथॉरिटीज ऑर्डर फ्रॉम डेट ऑफ सच ऑर्डर, दिस इज देयर इन जीएसटी ऑल्सो. देन कस्टम लॉ में इफ बायर क्लेम द रिफंड, आई टोल्ड यू इन जीएसटी ऑल्सो बायर कैन क्लेम द रिफंड. बायर जब रिफंड लेता है जीएसटी में, ही विल क्लेम इट विद इन 2 ईयर्स, ही विल क्लेम इट विद इन 1 ईयर फ्रॉम
date when he purchased goods. Correct, date of purchase. You can consider this also in GST. Custom made relevant date is simple, because all other cases relevant date is 1 year from date of payment. Jis amount ka aap refund le rahe ho, wo aapne kab pay kiya, uske ek saal mein refund lena hai. So relevant dates are simple in customs as compared to GST. See, if you remember, dates are so many. Export of service mein, export of goods mein, etc. So when a custom question on refund comes, be very clear, not very critical, because kam provisions as compared to GST. Yes, one thing. Now custom also, if you file refund claim within 1 year, or in all these cases if you file within the respective time period, then next comes ACDC to pass order and credit the amount in consumer welfare fund. Jo doctrine of unjust enrichment GST mein hai, same will apply even in customs also. Correct? This is doctrine of unjust enrichment, that money will be credited to consumer welfare fund. Lekin custom mein bhi kuch exceptions hai, where no consumer welfare fund. That is to say, refund will be credited to applicant, will be paid to applicant. Exceptions kya hai dekho. One, duty drawback under 74 or 75. So jo duty drawback hai, वो एप्लीकेंट को डायरेक्ट मिलता है, बिकॉज एक्सपोर्ट रिलेटेड है. नंबर टू, रिफंड ऑफ एक्सपोर्ट ड्यूटी, जो हमने कस्टम के ऑनलाइन वीडियो में भी कवर किया है, एक्सपोर्ट ड्यूटी अंडर सेक्शन 26, ये वाला केस. देयर इज आल्सो एन एक्सेप्शन, बट ए एक्सेप्शन है, सिर्फ 26 एक्सेप्शन में है. देयर इज रिफंड ऑफ एक्सपोर्ट ड्यूटी, doctrine of unjust enrichment applicable or is not applicable. Third, when you are claiming refund of any import duty paid on goods of personal use. Keep in mind, jab business entity refund claim karegi to doctrine applicable hai, but personal use ke extra bhar di. और अब रिफंड लेने आए हो, फॉर एग्जाम्पल बैगेज में यू हैव पेड मोर ड्यूटी, क्लेमिंग रिफंड, नो प्रॉब्लम, गेट इट, डॉक्ट्राइन इज नॉट एप्लीकेबल. कस्टम्स में एक्सेप्शन में बस ये इतने ही केसेस, ऑल अदर केसेस, फॉर एग्जाम्पल, ओके, दिस यू मे राइट प्री डिपॉजिट. जीएसटी में भी एक्सेप्शन में है, कस्टम में भी एक्सेप्शन में, प्री डिपॉजिट रिफंड. Correct this case. But exam में आया क्या, assessment के case में doctrine applicable है? Answer is yes. Under protest pay किया क्या doctrine applicable है? Answer is yes. Because then आप pass on कर सकते हो. 2017 में government ने एक clause और add किया कि अगर आपने कभी excess duty भर दी before order for home consumption is passed. समझो clerical error है और आपने extra duty भर दिया, which is evident from or reflected in bill of entry also. For example, bill of entry में duty payable is 15,06,089, लेकिन आपने गलती से पे कर दिया 15,86,069. इफेक्टिवली यहां पे अप्रॉक्स 80,000 आपने एक्स्ट्रा पे कर दिया, जिसका चलान है आपके पास. एक्सेस पेमेंट इज विजिबल फ्रॉम बिल ऑफ एंट्री, यू कैन क्लेम दिस रिफंड, डॉक्ट्राइन इज नॉट एप्लीकेबल. सो दैट दिस अनजस्ट एनरिचमेंट, कंज्यूमर वेलफेयर फंड एक्सेट्रा विल नॉट कम. बाकी जितने भी केसेस होंगे, ऑल अदर केसेस,
all other cases, doctrine is applicable. Doctrine is applicable. So, सिर्फ पांच केस है जहां एसएससी को रिफंड मिल सकता है. All other cases, doctrine is applicable and accordingly, consumer welfare fund में बनी जाएगी. तो आप अगर किसी भी और केस में हो तो आपको क्या करना पड़ेगा? Applicant, all other cases other than five, applicant proves that burden has not been shifted. ये miscellaneous clause है. बाकी सारे केसेस में doctrine applicable है, not shifted, तो आपको refund मिल जाएगा. अब प्रूफ करने के लिए कि बर्डन शिफ्ट नहीं हुआ है, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मस्ट बी गिवन. अब देखो जीएसटी की तरह कस्टम में 2 लाख से कम, 2 लाख से ज्यादा सीए सर्टिफिकेट, वो सब प्रोविजन नहीं है. लॉ ओनली सेज दैट डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मस्ट बी गिवन इफ यू आर नॉट इन दीज फाइव क्लॉजेस, यू आर इन लास्ट क्लॉज. ये डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट है, तो कस्टम्स में भी एप्लीकेबल है. कस्टम्स में प्रोसेस ऑफ रिफंड इज सेम. एसीडीसी को रिजेक्ट करना है तो शो कॉज देना होगा. शो कॉज देने के बाद वो ऑर्डर पास करेगा जिसके अगेंस्ट आप अपील भी कर सकते हो. बट अगर कस्टम्स में आपने रिफंड क्लेम किया, अज्यूमिंग यू आर गेटिंग द रिफंड, तो ऑफकोर्स आपको रिफंड के साथ इंटरेस्ट मिलेगा. ऑलवेज इन कस्टम्स इंटरेस्ट एट द रेट ऑफ 6% पर एनम. जीएसटी में 60 डेज के बाद इंटरेस्ट है, बट कस्टम में इंटरेस्ट इज अवेलेबल आफ्टर एक्सपायरी ऑफ 3 months फ्रॉम डेट ऑफ फाइलिंग रिफंड एप्लीकेशन. 3 महीने बाद से इंटरेस्ट है. ऑफकोर्स अगर प्री डिपॉजिट का रिफंड है तो अपील चैप्टर में हमने पढ़ा है 6% पर एनम फ्रॉम डेट वेन प्री डिपॉजिट वॉज पेड. ये जीएसटी में भी है और ये कस्टम में भी है. एंड जस्ट नाउ हमने पढ़ा प्रोविजनल असेसमेंट के केस में 6% पर एनम है फ्रॉम एक्सपायरी ऑफ 3 months फ्रॉम फाइनल ऑर्डर डेट, क्योंकि वहां रिफंड एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है. सो ये एक्सेप्शंस दोनों ध्यान रखने हैं. करेक्ट. दिस इज कस्टम रिफंड्स. अ क्विक रिकैप, लॉस्ट इन जीएसटी रिफंड्स अलोन, बिकॉज कस्टम रिफंड्स इज वेरी सिंपल टू कवर. करेक्ट. दीज मेनी प्रोविजंस व्हाट आई हैव डन जस्ट नाउ. अब कस्टम रिफंड्स के बाद व्हाट आई हैव टू टेल यू इन जीएसटी रिफंड आर फ्यू इंपॉर्टेंट थिंग्स. ये सारी चीजें नई बुक में, अमेंडेड बुक में कवर है, बट आई स्टिल वॉन्ट टू कवर देम बिकॉज अ सिंपल क्वेश्चन हैज ऑलरेडी बीन गिवन इन नवंबर 19 एग्जाम. सो बी रेडी फॉर समथिंग गुड रिफंड्स. सो आई विल स्टार्ट रिफंड्स इन जीएसटी. दिस इज एज पर 54. अब देखो जी 54 में भी सेम प्रोसेस है. 2 साल में रिफंड फाइल करना है, लेकिन मैंने आपको कुछ एक्सेप्शनल केसेस बताए हैं जहां 2 साल का टाइम लिमिट एप्लीकेबल नहीं होता. डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट जीएसटी में भी है, बट देन एक्सेप्शंस है. रेट ऑफ इंटरेस्ट, जीएसटी में रिफंड लेट मिला तो 6% है. कोर्ट ऑर्डर के बाद अगर रिफंड एप्लीकेशन फाइल किया तो 9% भी है. सो वो सारे प्रोविजन हमने कवर किए हैं. कमिंग डायरेक्टली टू इनपुट टैक्स क्रेडिट रिफंड, जो हमें रूल 89 देता है, मोर स्पेसिफिकली 89(4) मोस्ट ऑफ द केस. करेक्ट. 89(4) में देखो कुछ कंसेप्ट है. फॉर एग्जाम्पल, समझो आप एक्सपोर्ट या फिर एसीजेड सप्लाई करते हैं अंडर बॉन्ड और एलयूटी, अंडर बॉन्ड और एलयूटी. क्वेश्चन में दिया है
आपने एक्सपोर्ट या एसईजेड को सप्लाई किया अंडर बॉन्ड एलयूटी टर्नओवर इज 15 लैक्स से दीज आर डिटेल्स ऑफ अप्रैल 2019 फॉर एग्जांपल एक्सपोर्ट किया बट आपने एक्सपोर्ट करते समय जो शिपिंग बिल फाइल किए उन शिपिंग बिल में 14,50,000 एफओबी वैल्यू आ रही है. देखो ये 15 लाख आपका इनवॉइस वैल्यू है जीएसटी में, लेकिन गुड्स का एफओबी वैल्यू कस्टम प्रोविजंस में 14.5 लाख. करेक्ट, इट इज 14.5 लाख प्लस लेट से लोकल टर्नओवर भी है आपका. लोकल टर्नओवर सिर्फ जीएसटी में होगा, ये टर्नओवर आपका सिर्फ 14.5 लाख है अगेन. और से दिस टर्नओवर इज 29 लाख लोकल टर्नओवर. अब आप जो प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करते हो आपने इनपुट एंड इनपुट सर्विसेज यूज किए. सिर्फ इनपुट और इनपुट सर्विसेज में ले रहा हूं क्योंकि कैपिटल गुड्स का रिफंड तो नहीं मिलेगा. इनपुट और इनपुट सर्विसेज पे आपने इनपुट टैक्स क्रेडिट लिया, ऑफ जीएसटी से ₹90,000 एक अप्रैल 19 में. ओपनिंग बैलेंसेस हम कंसीडर नहीं करते, कैपिटल गुड्स कंसीडर नहीं करते, बट मेरे कुछ ऐसे इनपुट्स हैं जिनपे मैं कंपनसेशन सेस भी पे करता हूं. इनसे कंपनसेशन सेस पे किया है मैंने 18,000. मेरे फिनिश्ड गुड्स जो है फिनिश्ड गुड्स इन पे जीएसटी है 12%. ऑन फिनिश्ड गुड्स जीएसटी इज 12%. ऑन माय फिनिश्ड गुड्स देयर इज नो कंपनसेशन सेस. लेकिन और से फिनिश्ड गुड्स जीएसटी इज 5%, नो कंपनसेशन सेस. लेकिन मैंने मटेरियल पे कंपनसेशन सेस पे किया. नाउ इन दिस केस एग्जामिनर विल आस्क स्टेट what is the amount of refund as per rule 84 ITC refund kitna milega. This exam mein cover karni hai. Number one, compensation says ka ITC sirf usse hi milta hai jiske finished goods pe ya output pe bhi compensation says ho. Because इस एसएससी के आउटपुट पे कंपनसेशन सेस नहीं है, सिर्फ इनपुट पे है. देयरफॉर कंपनसेशन सेस को लेके डाउट है. सीबीआईसी ने क्लैरिफाई किया. सीबीआईसी क्लैरिफाइड आपकी बुक में. दिस क्लैरिफिकेशन इज ऑन पेज नंबर 228. सीबीआईसी ने क्लैरिफाई किया फॉर एक्सपोर्टर्स या फिर एसईजेड सप्लायर. अभी देखो अगर आप आईजीएसटी पे करके एक्सपोर्ट करते तो प्रॉब्लम होती, बिकॉज आईजीएसटी पे करके एक्सपोर्ट करते तो सिर्फ 5% आईजीएसटी भरना था तो आप कंपनसेशन सेस का आईटी. बट आप एक्सपोर्टर या एसईजेड सप्लायर हो अंडर बॉन्ड और एलयूटी देन इनपुट टैक्स क्रेडिट ऑफ कंपनसेशन सेस इज अलाउड एज रिफंड. तो आपको रिफंड मिल जाएगा. सेम फॉर्मूला फॉलो करना है जो सेम फॉर्मूला जो 89(4) में है. सीबीआई क्लैरिफाई किया कि अगर आपके सेल्स इनवॉइस एंड शिपिंग बिल, सेल्स इनवॉइस जो आपने जीएसटी प्रोविजंस में बनाई है, शिपिंग बिल जो आपने कस्टम प्रोविजंस में फाइल किया है, वैल्यू अलग अलग आती है उसकी, जो दोनों एक्ट्स के अलग अलग है, तो आपको फॉर रिफंड कंसिडर लोअर ऑफ द टू. सो देयरफॉर इन आवर एग्जांपल हमें एक्सपोर्ट टर्नओवर कितना मानना पड़ेगा? 14.5. 15 नहीं मान सकते,
एक्सपोर्ट टर्नओवर 14.5 मानना पड़ेगा और टोटल टर्नओवर कितना मानेंगे, एडजस्टेड टोटल टर्नओवर जो डिनोमिनेटर में लेते हैं वो होगा जीरो रेटेड टर्नओवर प्लस लोकल टर्नओवर। सो ये मेरा टोटल होगा और जीरो रेटेड कितना होगा 14.5, 15 इज इररिलेवेंट बिकॉज लोअर ऑफ द टू आई हैव टू टेक। हाँ, इनवॉइसेस में अगर 13.5 होता आई वुड हैव टेकन 13.5। देयरफॉर बेस्ड ऑन दिस क्लैरिफिकेशन इफ आई प्रोसीड इन दिस केस refund under rule 89(4) and keep in mind I'll calculate refund only as per formula, मैं सिर्फ formula से refund claim करूं अगर तो देखो मुझे zero rated turnover ऊपर रखना है 14.5, adjusted total turnover नीचे रखना है 14.5 plus 29 correct local multiplied by नेट आईटीसी, नेट आईटीसी ऑफ जीएसटी इज 90,000 एंड कंपनसेशन से इसका कितना रिफंड मिलेगा 14.5 डिवाइड बाय 14.5 प्लस 29 इनटू 18,000। तो इसका मतलब है मुझे 30,000 जीएसटी का रिफंड एंड 6,000 कंपनसेशन से इसका रिफंड अलाउड होगा फॉर्मूला के अकॉर्डिंग। आई एम नॉट कैलकुलेटिंग लास्ट डे पे आईटीसी एक्सेट्रा। नाउ अंडरस्टैंड कंपनसेशन सेस जो मैंने 18,000 पे किया लॉ प्रिज्यूम्स 12,000 का इसके लिए था लोकल टर्नओवर के लिए, वो आईटीसी तो नहीं मिलेगा बट 6,000 का मुझे रिफंड मिल जाएगा। सो आई कैन टेक कंपनसेशन सेस का रिफंड ऑल्सो प्लस ये प्रोविजन ध्यान रखना है वैल्यूएशन दोनों में से जो लोअर हो वो फॉलो करना है। दिस इज These two clarifications. Book में दोनों दिए हैं, एक पेज नंबर 228 पे और वैल्यूएशन वाला 232 पे। प्लस मैंने आपको ड्यूरिंग लेक्चर ये भी बताया था, कंसिडर इट रेलेवेंट, ट्रीटमेंट ऑफ एग्जम्प्टेड गुड्स और सर्विसेस अगर एक्सपोर्ट कर दें, ट्रीटमेंट ऑफ एग्जम्प्टेड गुड्स और सर्विसेस एक्सपोर्टेड। नाउ फॉर ये क्लैरिफिकेशन पेज नंबर 231 पे दिया है, सीबीआईसी क्लैरिफाइड एग्जम्प्टेड या नॉन जीएसटी सर्विसेज भी है बट अगर आप एक्सपोर्ट हो तो उन्हें जीरो रेटेड माना जाएगा और जीरो रेटेड माना जाएगा तो आप आईटीसी रिफंड ले सकते हो। नाउ फॉर एग्जांपल अगर कोई प्रोडक्ट ए में डील करता है, प्रोडक्ट ए जिस पे 5% जीएसटी है, किसी महीने में प्रोडक्ट ए एक्सपोर्ट भी हुआ, प्रोडक्ट ए लोकल भी बेचा, एक्सपोर्ट किया अंडर बॉन्ड और एलयूटी एंड लोकल इंटरस्टेट, से फॉर एग्जांपल 10 लाख का ये टर्नओवर है, 8 लाख का ये टर्नओवर है, यही कंपनी प्रोडक्ट बी में भी डील करती है, प्रोडक्ट बी इज एग्जम्प्ट फ्रॉम जीएसटी लेकिन प्रोडक्ट बी लोकल भी बेचा है से ऑफ 12 लाख एंड प्रोडक्ट बी एक्सपोर्ट भी किया से ऑफ 10 लाख। और लेट्स से टेकिंग द डिफरेंट फिगर, एक्सपोर्ट किया 20 लाख, सीबीएसई ने क्लैरिफाई किया अगर एग्जम्प्ट प्रोडक्ट है तो एक्सपोर्ट करोगे तो ना आईजीएसटी भर के एक्सपोर्ट कर सकते हो ना बॉन्ड एलयूटी देने की जरूरत है, प्रिज्यूम करो ये बॉन्ड एलयूटी में ही है, बट जैसे ही आपने 20 लाख का एक्सपोर्ट किया, प्रोडक्ट है जो 5% टैक्सेबल था, एक्सपोर्ट करते ही इट बिकम जीरो रेटेड, एग्जम्प्ट प्रोडक्ट भी एक्सपोर्ट करते ही इट बिकम्स जीरो रेटेड, मेरा लोकल टर्नओवर जो है वो टैक्सेबल टर्नओवर है लेकिन प्रोडक्ट बी का जो लोकल टर्नओवर है वो एग्जम्प्टेड टर्नओवर है। अब समझो थ्रू आउट द मंथ कॉमन इनपुट एंड इनपुट सर्विसेज यूज्ड जिन पे मैंने आईटीसी से 5 लाख का लिया है, मैं कैपिटल गुड्स ओपनिंग बैलेंस कंसीडर नहीं करूंगा। नाउ क्वेश्चन,
state, what would be the amount of refund? Abhi ko is case mein refund calculate karne se pehle turnover bhi hai, to pehle aap calculate karo reversal under rule 42 for exempted turnover, kyunki 5 lakh ka pura ITC nahi milega. Of course 5 lakh mein se kuch reverse karna padega. Kitna aapka exempted turnover hai? Rule 42 ke liye your exempted turnover is equal to 12 lakhs. Non-exempted yani taxable turnover. Taxable turnover mein hum hamesha zero rated bhi count karte hain kyunki zero rated pe pura ITC milta hai. Including zero rated is 8, 10, 20. That is 38 lakhs. So therefore, first of all calculate karo ki kitna ITC aapko reverse karna hoga. Reversal of ITC is equal to 5 lakh ka ITC hai, divide by total turnover 50 lakhs hai, multiplied by 12. 12 lakhs exempted hai. So effectively mujhe 1,20,000 ITC reverse karna hai under rule 42. Ye main pehle reverse kar dunga. Ab mujhe refund calculate karna hai under rule 89 sub rule 4. Sirf formula ke according mein calculate kar raha hu, as per formula. Jab aap refund calculate karoge as per formula, you need zero rated turnover in, you need adjusted total turnover in the denominator, and you need net ITC. Correct? Ye teen cheeze hame formula mein chahiye. Is question mein zero rated turnover is 10 plus 20, that is 30 lakhs. Adjusted total turnover mein main zero rated to count karta hu plus local turnover bhi count karta hu, lekin if you remember 89.4 mein humne padha tha adjusted total turnover do not include ek to wo turnover jo 89.4A 4B mein chala gaya plus exempted turnover count nahi karna hai. So my adjusted total turnover would be 30 plus 8, that is 38 lakhs. Ye 12 lakh adjusted total turnover mein nahi aayega. Same way ITC bhi 5 lakh ka aapne liya lekin 1,20,000 aapne reverse kar diya, so your ITC also is 3,80,000. So therefore refund as per formula is equal to zero rated turnover divided by adjusted total turnover multiplied by net ITC. Effectively you will get refund of 3 lakh rupees. 3 lakh ka refund aayega. This is subject to ITC on the last day, ITC at the time of claiming the refund, etc. Correct? Wo calculation alag hai, but formula ke according ye hai. So ye do question aapko dhyan mein rakhne hai. These two things you have to remember. These two things are relevant based on recent clarifications jo book mein refund ke chapter mein di hai. Now refund mein I only have one more point. Ye jo ab main point cover kar raha hu thoda sa controversial hai. Just consider this, examiner may avoid to ask this because ek certain answer abhi tak nahi hai. Even author's view also differs on this. So I am taking the literal interpretation of the law. Always keep in mind humne padha tha under rule 89.4 or even for that sense 89.5 inverted rate also, refund is lower of number one as per formula. अब देखो जब क्वेश्चन में जैसे हमने अभी जो क्वेश्चन किया सिर्फ आईटीसी का फिगर दिया हो बट ये नहीं बताया वो आईटीसी आईजीएसटी है, सीजीएसटी है, एसजीएसटी है, तो मेरे लिए इजी रहता है बिकॉज आई डाइवर्ट फॉर्मूला. माय प्रॉब्लम कम्स व्हेन आई हैव
all three, IGST, CGST, SGST. मुझे सब दे दिया जाए. In that case, it may create an issue. That अगर आपके पास सब अलग अलग figures भी है तो भी formula आपको on consolidated basis apply करना है. On consolidated basis to be applied. Common portal भी अब compliant है that on consolidated basis you apply the formula apply करते समय जो net ITC का figure लेंगे turnovers तो वैसे भी पूरा लेंगे interstate, intrastate, etc. net ITC भी CGST, SGST, IGST सब मिला के लेना है. So formula हमेशा consolidated basis पे है. लेकिन जो second point calculate करते हैं ITC on last date of the period ये आपको individually लेना है. And तीसरा ITC on date when refund claim is filed ये भी आपको individually लेना है. अब जो refund आपको मिलेगा refund allowed is least of 1, 2 or 3 least of 1, 2 and 3. Now if I assume the figure, for example, as per formula, I have to go consolidated. Lekin, on the last day as well as on the date of filing refund, of course I have to take separate figures. Correct? Samjho mera formula ke basis pe, kisi question mein 3 lakh ka refund aata hai, 3 lakhs. Isse is question mein hai. Refund is 3 lakh rupees as per formula. Consolidate kiya maine ITC sara. CGST, SGST, IGST. Jis period ka refund file kar raha hoon, uske last day pe, I have, say IGST refund 1 lakh, CGST refund, CGST ITC 50,000, SGST 2 lakh. Ye mera last day pe balance hai. In total it is, 3,50,000 rupees. Good enough because मैंने formula के according 3 lakh ही refund आया. But last day पे मेरे पास balance available है. जिस दिन मैंने refund file किया उस दिन मेरे पास IGST 3 lakh, CGST और SGST 1-1 lakh available है. Refund I told you, not necessary period खत्म होते ही file कर दो. Date भी file कर सकते हो. अब देखो formula मुझे consolidated basis पे लेना है. So I write here, formula I have to take on consolidated basis. Correct, 3 lakh मेरा answer आया. Second और third point अलग अलग है. अब refund लेना है, allowed is least of 1, 2, 3. 1, 3 lakh है, 2, 1 lakh है, 3, 3 lakh है. So least of the following. So refund allowed is 1 lakh. सेकंड वाले कॉलम में यहां 3 लाख है, यहां 50,000, यहां 1 लाख. सो रिफंड अलाउड इज 50,000. एंड थर्ड पॉइंट में रिफंड अलाउड इज 1 लाख. नाउ देयरफॉर कितना रिफंड मिला? फार्मूला के अकॉर्डिंग 3 लाख आ रहा था, बट रिफंड अलाउड इज इक्वल टू रुपीस 2,50,000 ओनली. दिस इज अ इंटरप्रिटेशन यू मस्ट फॉलो इन द एग्जाम आल्सो. Refund allowed is 2,50,000 only. अब CBIC ने बोला है ये जो 2,50,000 का refund है ये IGST, CGST, SGST में इस तरह से divided है. Correct? This is the division. लेकिन जैसे ही आप refund claim file करोगे आपका input credit ledger जो है वो कम हो जाएगा, ITC कम हो जाएगा. CBIC ने clarify किया कि जो रिफंड आप कैलकुलेट करोगे 2,50,000 दिस हैज टू बी डेबिटेड फ्रॉम आईजीएसटी आईटीसी फर्स्ट. टू द एक्सटेंट ऑफ बैलेंस अवेलेबल यानी पूरा 2,50,000 पहले किसमें से निकालना है?
IGST में से, हमारे पास देखो IGST का 3 लाख का बैलेंस है, 2,50,000 कहां से निकल जाए, पहले कैलकुलेट करना है लोअर ऑफ द थ्री, फिर पूरा कहां से निकाल लेना है आईजीएसटी से, यानी रिफंड फाइल करने के बाद बचेगा, योर आंसर वुड बी रिफंड फाइल करने के बाद आई विल बी लेफ्ट विद आईजीएसटी 50, सीजीएसटी 1, एसजीएसटी 1, बस इतना बैलेंस बचेगा। आईजीएसटी यूज करना है, पूरा आईजीएसटी आईटीसी अगर यूज हो गया तो बैलेंस लेना है फ्रॉम सीजीएसटी एंड एसजीएसटी इक्वली इक्वली टू द एक्सटेंट अवेलेबल इक्वली टू द एक्सटेंट अवेलेबल एंड देन फ्रॉम रिमेनिंग और एनी ऑफ द हेड। सो अभी इस क्वेश्चन में इक्वली जाने की जरूरत नहीं है बिकॉज पूरा 250 आईजीएसटी से निकल गया, सो निल सीजीएसटी निल एसजीएसटी मुझे यूज करना है, पूरा 250 यानी पूरा 1,50,000 1 लाख मैं आईजीएसटी से निकाल लूंगा। बट अगर इसी क्वेश्चन में फॉर्मूला में इट वुड हैव बीन 3 लाख, फॉर्मूला तो कॉमन है, सो फॉर्मूला का आंसर तो सबके लिए कॉमन है, करेक्ट, 3 लाख 3 लाख 3 लाख, फॉर्मूला इज यूनिफॉर्म कंसोलिडेटेड। बट मेरे पास लास्ट डे आईटीसी 1,50,000 2 लाख होता, एंड जिस दिन मैंने रिफंड क्लेम फाइल किया उस दिन मेरे पास आईटीसी, अब समझो आईजीएसटी में इंस्टेड ऑफ 3 लाख यू शुड हैव से 1,50,000, इन सीजीएसटी यू हैव 1 लाख, इन एसजीएसटी यू हैव 1 लाख, समझो सीजीएसटी में 50,000। अब अगर ये दिया होता 1, 2, 3 तो हम कैसे यूटिलाइज करते, 1, 2, 3, जिस दिन रिफंड फाइल कर रहे हैं उस दिन आईटीसी, थर्ड पॉइंट है, लास्ट डे ऑफ द पीरियड सेकंड पॉइंट, फॉर्मूला के अकॉर्डिंग कॉमन 3। तो देखो क्या करना है, पहले कैलकुलेट करो लीस्ट ऑफ द 3, इतना तो आपका आईटीसी रिफंड मिलेगा, लीस्ट ऑफ द 3 में आईजीएसटी 1, सीजीएसटी 50, एसजीएसटी 1, सो देयरफॉर 2,50,000 रिफंड है जो आपको इन टोटल मिलेगा, भले ही फॉर्मूला से 3 लाख आया हो, यू विल गेट 2,50,000। अब ये 250 सबसे पहले कहां से लेना है, फर्स्ट फ्रॉम आईजीएसटी आईटीसी को डेबिट करना है, यानी आपका आईजीएसटी आईटीसी पूरा खत्म हो जाएगा जो 1.5 लाख है, बट रिफंड अभी भी 1 लाख बाकी है, सो बैलेंस फ्रॉम सीजीएसटी एंड एसजीएसटी इक्वली दैट इज 50,000 ईच, तो मेरा सीजीएसटी खत्म हो जाएगा, एसजीएसटी 50,000 निकल जाएगा, तो अब बैलेंस कितना रहेगा, निल इन आईजीएसटी निल इन सीजीएसटी 50,000 एसजीएसटी में रहेगा। ये रिफंड यूटिलाइजेशन का मैकेनिज्म है, बस ये दो एग्जाम्पल एग्जाम परस्पेक्टिव ध्यान रखने हैं, विदाउट अप और विदाउट गेटिंग कंफ्यूज्ड। ये सर्कुलर नई बुक में इट इज गिवन ऑन पेज नंबर 234 पे ये रिफंड यूटिलाइजेशन सर्कुलर दिया हुआ है। सो विद दिस आवर रिफंड पार्ट इज ओवर, रिफंड चैप्टर इज ओवर। ओके, सो इन कॉमन टॉपिक्स पार्ट 1 अप टू रिफंड्स यू हैव कवर्ड, फ्यू पॉइंट्स आई हैव हाईलाइटेड। पार्ट 2 मेजरली आई एम कवरिंग डिमांड्स, इन द पार्ट 2 आई बी कवरिंग फ्यू प्रोविजंस व्हिच इंटेंशनली वी हैव नॉट डन, राइट, बिकॉज दीज आर द प्रोविजंस व्हिच यू विल अंडरस्टैंड the entire part of demands 73, 74 etc. For example, demands we have started with methods of detection,
Keep in mind, tax is short paid, not paid, erroneously refunded, ITC wrongly taken. हमने it can be either through scrutiny that proper officer will come to know, or through audit, or through search or inspection. Correct? These are the three methods जिसके थ्रू पता चलता है दैट टैक्सेस शॉर्ट पेड, नॉट पेड, इरोनियसली रिफंडेड, राइट, इन जीएसटी और आईटीसी इज रॉन्गली टेकन और रॉन्गली क्लेम, wrongly taken or wrongly utilized. Now keep in mind, any time this will happen, इसका मतलब ये होगा कि आपने जो self assessment किया है, if you have done your self assessment, this self assessment effectively is verified by these people, right? Your self assessment is checked in scrutiny, audit or search inspection. And if proper officer feels your self-assessment is not correct, then proper officer will find out that due to your self-assessment, wrong self-assessment, tax is short paid, not paid, erroneously refunded or ITC is wrongly taken. Now effectively proper officer wants to, therefore proper officer wants to reassess. Wants to reassess the liability. Lekin reassess karne se pehle, opportunity of being heard is given, therefore show cause either under 73 or 74 is given, which will result into an order in original. Correct? An order in original say, if you are aggrieved, file appeals, etc. ये नॉर्मल मैनर है जो हमने कवर किया है. नाउ अंडरस्टैंड, दिस मैकेनिज्म इज ऑलवेज अवेलेबल. अब समझो किसी केस में इफ सेल्फ असेसमेंट इज नॉट डन, दिस इज नॉट द केस वेर यू अप्लाई फॉर प्रोविजनल असेसमेंट. प्रोविजनल असेसमेंट ऑल्सो विल रिजल्ट इन टू एन ऑर्डर. आप उस ऑर्डर के अकॉर्डिंग पे करो और एल्स यू फाइल. But here we are taking a case, if self-assessment is not done, then what will happen? Self-assessment kab nahi hoga? Self-assessment nahi hoga do cases mein. Ek, jab aap returns hi file nahi karo. Aur dusra, you are liable for registration, but registration itself is not taken. Registration not taken. Or, registration was taken, but due to non-filing of the returns or any other reason, registration is cancelled. Ab dekho, agar self-assessment hua hi nahi, jo main generally in do reasons ko manta hu, ki ye do reasons hai ki aap self-assessment nahi kar paoge. Agar aap self-assessment nahi kar paaye, proper officer to carry out. Proper officer to carry out best judgment assessment. Yani phir self assessment ka reassessment nahi hoga. Proper officer will carry out best assessment. Best judgment assessment is either under section 62 63. ये बेस्ट जजमेंट असेसमेंट के दो प्रोविजन है जीएसटी में, 62 और 63. ध्यान रखो, बेस्ट जजमेंट असेसमेंट किया तो डायरेक्टली ऑर्डर इन ओरिजिनल आ जाएगा, डायरेक्टली ऑर्डर इन ओरिजिनल. ऑफकोर्स आप इसके अगेंस्ट अपील वगैरह फाइल कर सकते, बट अगर एसएससी बेस्ट जजमेंट असेसमेंट के थ्रू जाता है, और रादर आई वुड से प्रॉपर ऑफिसर बेस्ट जजमेंट असेसमेंट के थ्रू जाते हैं, तो फिर 73, 74 लगाने की जरूरत नहीं है. सो बेस्ट जजमेंट असेसमेंट इज नॉट विथ स्टैंडिंग 73, 74.
कीप इन माइंड, अगर सेल्फ असेसमेंट नहीं किया आपने, रिटर्न्स फाइल नहीं किए, रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल हो और रजिस्ट्रेशन नहीं किया, तो सेल्फ असेसमेंट नहीं किया देन ऑल्सो लॉ में प्रोहिबिशन नहीं है कि प्रॉपर ऑफिसर इस साइड भी आ सकता है. आपने सेल्फ असेसमेंट नहीं किया, देयरफॉर टैक्स इज शॉर्ट पेड एक्सेट्रा, ही मे इश्यू शो कॉज अंडर 73-74 एंड देन ऑर्डर विल बी पास्ड. और इफ सेल्फ असेसमेंट इज नॉट डन ड्यू टू दीज टू रीजंस, इवन प्रॉपर ऑफिसर के बेस्ट जजमेंट असेसमेंट. देखो कैसे इंडिपेंडेंटली समझना है. समझो फर्स्ट केस बेस्ट जजमेंट असेसमेंट का, 62 पेज नंबर 250 पे बेस्ट जजमेंट असेसमेंट इज गिवन. 62 में लिखा है इफ रिटर्न्स आर नॉट फाइल्ड, अगर रिटर्न फाइल नहीं करते हैं, इफ यू डोंट फाइल द रिटर्न्स. नाउ प्रॉब्लम विद प्रॉपर ऑफिसर इज, अगर रिटर्न फाइल नहीं किए तो सेल्फ असेसमेंट हुआ ही नहीं, तो ऑफ कोर्स कोई चीज का स्क्रूटनी करके रीअसेस करने का क्वेश्चन नहीं है. आपने रिटर्न ही फाइल नहीं किए, बट देर इज टैक्स लाइबिलिटी अकॉर्डिंग टू प्रॉपर ऑफिसर. ऑफ कोर्स प्रॉपर ऑफिसर मे प्रोसीड अंडर 73-74 ये रूट से, करेक्ट. वहां ये रूट नहीं आया, डायरेक्टली यहां आ गए. बट रादर देन, अगर सेल्फ असेसमेंट नहीं किया, रिटर्न फाइल नहीं किया, तो इस रूट में आने की बजाय प्रॉपर ऑफिसर मे टेक बेस्ट जजमेंट असेसमेंट ऑल्सो. If returns are not filed, law says proper officer to give notice in form GSTR 3A. ये एक notice का form है. Return filing chapter में ये cover है in the GST book. Officer to give notice in form GSTR 3A, asking assessee. Asking assessee to file return and that to file return within 15 days. Return within 15 days. अब देखो ये notice मिलने के बाद अगर return file नहीं हुआ तो सबसे पहले 46 apply हुआ. Proper officer to give this notice in 15 days. अब ये return ये notice मिलने के बाद लेट से असेसी फाइल्ड हिज रिटर्न्स, असेसी ने रिटर्न फाइल कर दिए. इन दैट केस विल से देयरफॉर सेल्फ असेसमेंट इज डन. अब अगर सेल्फ असेसमेंट हो गया है तो फिर बेस्ट जजमेंट असेसमेंट नहीं होगा, तो इफेक्टिवली 62 हैज नो एप्लीकेशन. सेल्फ असेसमेंट इज डन. Now, अगर सेल्फ असेसमेंट हो गया तो what प्रॉपर ऑफिसर कैन डू, ही मे स्क्रूटिनाइज और से ऑडिट द रिटर्न. एंड अगर उसे लगता है अभी भी टैक्स कम भरा है तो ऑफकोर्स इफ रिक्वायर्ड शो कॉज अंडर 73 और 74 में बी गिवन, करेक्ट. तो फिर नॉर्मल डिमांड का रूट हो जाएगा, जैसा हमने 73-74 order will be passed, appeals will be done, etc. Problem कहां आएगी? In spite of getting notice in 3A, assessee has not filed returns. अभी भी assessee ने return file नहीं किया. Now in this case, if assessee has not yet filed return, now proper officer may, without going in 73-74, notwithstanding 73-74, notwithstanding 73-74, अगर अभी भी रिटर्न फाइल नहीं किए तो प्रॉपर ऑफिसर बेस्ट जजमेंट असेसमेंट कर सकता है. डायरेक्टली क्या कर सकता है? ऑर्डर पास कर सकता है विदाउट गिविंग एनी अपॉर्चुनिटी ऑफ शो कॉज. डायरेक्टली मे पास ऑर्डर टू बेस्ट ऑफ हिज जजमेंट. प्रॉपर ऑफिसर मे notwithstanding 73-74 असेस the liability to the best of his judgment, to the best of his judgment and pass order in original.
लॉ में लिखा है ये ऑर्डर पांच साल के अंदर पास कर देना चाहिए, फाइव इयर्स फ्रॉम वही ड्यू डेट एनुअल रिटर्न, करेक्ट जैसा टाइम पीरियड 74 में दिया है, तो फाइव इयर्स में ये ऑर्डर पास कर दिया। वी कॉल इट यूनिलैटरल ऑर्डर, वी कॉल इट बेस्ट ऑर्डर, कॉल इट एक्स पार्टे ऑर्डर, बिकॉज इस केस में बिना नोटिस दिए ऑर्डर पास हो गया। 74 में ऑर्डर पास हुआ जनरली स्पीकिंग, तो टैक्स मांगा जाएगा, जजमेंट पेनल्टी, सर ऑफ कोर्स जो ऑर्डर सर्टेनली दैट वुड बी ऑन अ हायर साइड क्योंकि जजमेंट है। अब देखो कोई नोटिस नहीं मिला और ऑर्डर पास हो गया तो ऐसे को सब पे करेगा। इफ इज अग्री यू कैन फाइल अपील ऑल्सो, हो गया है लेकिन बिना नोटिस के ऑर्डर पास हुआ बेस्ट जजमेंट, इसलिए लॉ में लिखा है ये ऑर्डर पास होने के 30 दिन में अगर एसएससी अपने रिटर्न फाइल करता है, फाइल्स इज रिटर्न विद इन 30 डेज फ्रॉम डेट ऑफ दिस ऑर्डर। अब देखो बेस्ट जजमेंट में हो सकता है बोला गया हो आपने 50 लाख का टैक्स नहीं भरा क्योंकि बेस्ट जजमेंट है, बट एक्चुअली एसएससी के बुक्स और रिकॉर्ड्स के अकॉर्डिंग टैक्स सिर्फ 20 लाख है, तो एसएससी को रिटर्न फाइल कर देना चाहिए विद इन 30 डेज 20 लाख, लेकिन रिटर्न फाइल करने के लिए वो 20 लाख पे करना पड़ेगा। अगर एसएससी रिटर्न फाइल कर देता है विद इन 30 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ ऑर्डर, देन ऑफ कोर्स द ऑर्डर स्टैंड्स हो जाएगा, दिस ऑर्डर इन ओरिजिनल स्टैंड्स कैंसिल्ड। अब आपने रिटर्न ऑर्डर कैंसिल हो गया, नाउ इफ प्रॉपर ऑफिसर फील कि आपने रिटर्न में कम लाइबिलिटी बताई, तो ऑफ कोर्स अगर प्रॉपर ऑफिसर को रीअसेस कर फाइल हो गया है आप यहां हो सेल्फ असेसमेंट, अगर प्रॉपर ऑफिसर को लगता है कम पे किया आपने तो आप प्रॉपर ऑफिसर रिटर्न स्क्रूटनाइज करके कोर्स 73-74 का एक्शन ले सकता है, मे टेक एक्शन अंडर सेक्शन 73-74 इज ओनली एन ऑल्टरनेट अवेलेबल, ये सेक्शन 62 है। अभी भी एसएससी ने रिटर्न फाइल नहीं किया तो अंडर सेक्शन 68 प्रॉपर ऑफिसर सॉरी अंडर सेक्शन 62 प्रॉपर ऑफिसर में कैरी आउट बेस्ट असेसमेंट, लेकिन एसएससी के पॉइंट है कि वो 30 दिन में अगर रिटर्न फाइल कर दे तो ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा और प्रॉपर ऑफिसर को अल्टीमेटली 73-74 में ही जाना पड़ेगा। समझो एसएससी ने रिटर्न फाइल नहीं किया 30 डेज में भी, तो फिर जो बेस्ट जजमेंट ऑर्डर आया था ऑफ 50 लाख इंटरेस्ट पेनल्टी वो कंफर्म हो जाएगा, अब एसएससी को अपील में ही जाना पड़ेगा, और अगर अपील में भी नहीं जाता तो फिर जो भी बेस्ट जजमेंट ऑर्डर है उसके अकॉर्डिंग ही एसएससी को पेमेंट भी करना होगा, करेक्ट। सो एसएससी अगर 30 दिन में रिटर्न फाइल कर देता है तो पूरा 62 का मीनिंग खत्म हो जाएगा, बट अगर 30 दिन में रिटर्न फाइल नहीं करता तो ये जो ऑर्डर है प्रॉपर ऑफिसर का ऑफकोर्स ऑन अ हायर साइड दैट विल बिकम फाइनल दैट विल बी कंफर्म, तो फिर एसएससी को उतना पे करना पड़ेगा। ऐसे एसएससी होते हैं प्रैक्टिकली जो 30 दिन में रिटर्न फाइल नहीं कर पाते, अब रिटर्न फाइल करता तो 20 लाख लाइबिलिटी थी लेकिन बेस्ट जजमेंट 50 लाख है, तो अब आपको अपील करनी पड़ेगी, अपील में अपील एंड अथॉरिटीज को कन्विंस करना पड़ेगा कि बेस्ट जजमेंट गलत है और 20 लाख सही है। ये सेक्शन 62 है। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है सेक्शन 62 रिटर्न नॉन फाइलर्स हाउ टू असेस, देन यू मे राइट 62 का आंसर स्टार्ट फ्रॉम 46 that a notice is given still SSC has not filed the return, then proper officer to the best of his judgment can pass the order. अब समझो unregistered SSC के केस में, unregistered SSC या फिर ऐसा SSC जो registered था लेकिन उसका registration cancel हो गया, अभी भी liability है। Again I am reiterating, अगर unregistered SSC है प्रॉपर ऑफिसर को लगता है अनरजिस्टर्ड है और टैक्स लाइबिलिटी आ रही है तो प्रॉपर ऑफिसर डायरेक्टली 73-74 का शो कॉज दे सकता है और ऑर्डर्स पास हो सकते हैं।
बट एट द सेम टाइम अगर एसएससी अनरजिस्टर्ड है तो प्रॉपर ऑफिसर को पावर दिया है इवन बेस्ट जजमेंट असेसमेंट का भी अंडर सेक्शन 63 फॉर एन अनरजिस्टर्ड एसएससी सेक्शन 63 बेस्ट जजमेंट असेसमेंट अप्लाइज दिस इज एन ऑल्टरनेट 63 में भी लिखा है नॉट विथ स्टैंडिंग 73-74 नॉट विथ स्टैंडिंग 73-74 प्रॉपर ऑफिसर में असेस the liability of unregistered person to the best of his judgment to the best of his judgment and pass the order of course the order 5 saal ke andar andar pass karna jaise 74 mein time limit hai within 5 years but 63 mein likha hai After allowing, an opportunity of being heard to the assessee, यानी 63 में best judgment करने से पहले assessee को show cause notice दिया जाएगा इसलिए यह best judgment 62 की तरह vague नहीं होगा कि proper officer 50 लाख का order pass करे अपॉर्चुनिटी दी जाएगी अनरजिस्टर्ड पर्सन को उससे टर्नओवर के फिगर्स लिए जाएंगे और अगर लाइबिलिटी 20 लाख की ही है तो ऑफकोर्स ऑर्डर ऑल्सो विल बी पास्ड ऑफ 20 लाख डायरेक्टली लेकिन ऑर्डर पास हो गया तो अब एसएससी या तो ऑर्डर के अकॉर्डिंग पे करे और या फिर ऑर्डर के अगेंस्ट अपील करे लेकिन 60 ऑर्डर है सेक्शन 63 ऑर्डर इन ओरिजिनल ऑफ कोर्स बिकॉज शो कॉज देने के बाद इश्यू हुआ है इसलिए यहां कोई प्रोविजन नहीं है दैट दिस ऑर्डर विल बी कैंसिल्ड एक्सेट्रा 63 का ऑर्डर पास हो गया तो एसएससी को पेमेंट करना है या फिर ऑर्डर के अगेंस्ट अपील फाइल करनी है इफ एसएससी फील्स इज नॉट लाइबल टू पे टैक्स और इज नॉट लाइबल टू गेट रजिस्ट्रेशन एक्सेट्रा इंस्टेड ऑफ फॉलोइंग दिस मैकेनिज्म प्रॉपर ऑफिसर इवन कुड हैव गिवन शो कॉज अंडर 73-74 एंड देन ऑल्सो कुड हैव पास दी ऑर्डर सेम सो ये 62 और 63 है करेक्ट दो प्रोविजन है जो बेस्ट जजमेंट असेसमेंट के हैं 73-74 के साथ ही 62-63 पढ़ना है छोटे प्रोविजन है एग्जाम में लेकिन इंपॉर्टेंट है 62 इज असेसमेंट ऑफ नॉन फाइलर 63 इज असेसमेंट ऑफ अनरजिस्टर्ड एसएससी आई एम रिपीटिंग दैट इवन इफ 62-63 वुड नॉट हैव बीन देयर इन द लॉ बुक then also proper officer could have proceeded this way 73 and 74 november 19 mein in dono sections se koi question nahi aaya hai may 20 therefore 62 63 of course becomes important plus hamare paas 62 63 ke sath hi in your book on page number 249 ek aur section hai that is 64 So this also I am covering now. Section 64 is another type of assessment called summary assessment. So we have self-assessment, we have provisional assessment. जिसने self-assessment कर लिया, scrutiny, audit या inspection search में reassess भी हो सकता है 73-74 का show cause. We have best judgment assessment 62-63. Now we have summary assessment under 64. 64 में लिखा है to protect interest of revenue and to avoid delay. To protect interest of revenue and to avoid delay, proper officer may pass order. In original, may pass order in original if proper officer notice any tax evasion or tax liability. '64 में जो पेज नंबर 249 में दिया है, only to protect
to avoid the delay which may adversely affect the case of revenue. Proper officer may pass directly an order bina show cause ke. Keep in mind, direct order pass hua hai, without SCN. Un cases mein jahan SSE insolvent declare hone wala hai, absconding SSE hai, provisional attachment jab aap padhoge to usme likha hai provisional attachment karne ke liye proceedings honi chahiye. Aur provisional attachment ke case mein 64 ka proceeding bhi valid hai. To agar SSE ke assets ko provisionally attach karna hai to proper officer directly 64 mein order pass kar dega. But ye order legally prudent nahi because it is without giving an opportunity of being heard to the SSE. Therefore 64 mein likha hai agar kabhi summary assessment order pass bhi hua in any case, then of course SSE may apply within 30 days. Agar 30 din mein SSE apply karta hai to proper officer, SSE may apply within 30 days from the date of receipt of the order. Agar proper officer ko lagta hai, SSE may apply within 30 days to proper officer, or proper officer on his own suo moto may cancel the order, may cancel the order in original if it is erroneous. Because ye order 50 lakh ka bhi ho sakta hai, order milne ke baad SSE apply karega ki itna liability nahi hai. He will give proper details, he will give proper response within 30 days. Proper officer may cancel the order saying that it was the erroneous order, and now proper officer may proceed. Agar proper officer ko lagta hai tax payable hai 23 or 74. Now summary assessment therefore is only having one relevance, that is quickly an order will be passed. Agar assessment lagta hai order galat hai to proper officer ko apply kar sakta hai to cancel this order, and proper officer also may cancel the order, no problem. But still if proper officer do not cancel the order, you will file appeal against the order. Lekin dhyan rakho, yahan appellant authorities aapki help karegi because order pass hua bina show cause diye. So generally proper officer order ko cancel kar dega, use lagta hai aapse liability mangni hai, to sabse pehle aapko kya dega 73-74 ka show cause. Rare case that summary assessments will come into picture, isiliye abhi tak koi practical clarification 73-64 pe nahi hai. 62-63 are well established. 64 ka abhi tak practical utility bahar nikalna baki hai. So as of now for us relevant only short note, Tino section 62, 63 and 64. So this was one part on page number 249, 250 jo humne cover nahi kiya tha. Uske baad search, seizure, confiscation 73, 74 in detail we have done, penalty provisions etc. Fir humne ek point pending rakha, and that is conveyance ka search. This is very important. Again in this exam, November 19, nothing has been given out of it. Therefore, consider it relevant now for November, May 2020 exam. So understand this part. Correct? Conveyance ka confiscation ya conveyance ka search and seizure. In the demands, inspection and search, inspection and search humne GST mein 67 kiya of premises, ye humne pura kar liya tha. In fact premises ki search ke saath humne seizure, confiscation, redemption fine sare provisions kiye hain. Now we are covering inspection and search section 68, that is inspection and search of conveyances. GST mein most important conveyance is truck in transit, that is on road. Proper officer of course under section 68 conveyance ka inspection kar sakta hai. Aur dhyan rakho conveyance ka inspection kyun kiya jayega.
68 says, inspection carried out to ensure that conveyance, or rather to ensure that person in charge carry valid documents. क्या जीएसटी में वैलिड डॉक्यूमेंट्स होंगे? ऑफ कोर्स पर्सन इन चार्ज के पास इनवॉइस या डिलीवरी चालान होना चाहिए, प्लस वेर एवर एप्लीकेबल ईवे बिल होना चाहिए. अगर प्रॉपर ऑफिसर को सब कुछ बराबर लगा तो नो प्रॉब्लम, द कन्वेंस विल बी रिलीज्ड. करेक्ट. दैट इंस्पेक्शन इज टू से ट्रक इज बींग एट अ सर्टन पॉइंट और ऑन रोड, प्रॉपर ऑफिसर ने रोका, चेक किया डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर है, द ट्रक विल बी रिलीज्ड. प्रॉब्लम किन केसेस में आएगी? प्रॉब्लम आएगी जब ट्रक के पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं मिले. इफ अप्रोप्रिएट डॉक्यूमेंट्स नॉट फाउंड और गुड्स एंड डॉक्यूमेंट्स प्राइमा फेसी, गुड्स कुछ और है, डॉक्यूमेंट में कुछ और लिखा है, डिफर्स. प्रॉपर ऑफिसर को डॉक्यूमेंट इंस्पेक्शन करने से अगर कुछ भी डाउट हुआ, इन दैट केस 68 सेज, देन प्रॉपर ऑफिसर पास ऑर्डर फॉर इंस्पेक्शन ऑफ कन्वेंस और सर्च ऑफ कन्वेंस. तो प्रॉपर ऑफिसर इंस्पेक्शन या सर्च करेगा, ये ऑर्डर पास कर देगा. इंस्पेक्शन का या फिर सर्च का, दिस इज पास्ड इन फॉर्म नंबर जीएसटी एमओवी 02. ऑफ कोर्स अब कन्वेंस को एक जगह पे रोक दिया गया है, सो स्टेशन एट अ प्लेस, डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर ऑफिसर के पास है. अब प्रॉपर ऑफिसर कन्वेंस में चेक करेगा कि गुड्स प्रॉपर है कि नहीं है, या कितने गुड्स कैरी कर रहे हैं, या क्वांटिटीज बराबर है कि नहीं है, एक्सेट्रा. विद इन थ्री डेज इंस्पेक्शन टू बी कंक्लूडेड. 3 दिन में इंस्पेक्शन कंक्लूड करना है. अब देखो, हो सकता है प्रॉपर ऑफिसर को डाउट था, उन्होंने व्हीकल रोक लिया, बट इंस्पेक्शन करने पे पता चला सब कुछ बराबर है. सो इफ प्रॉपर ऑफिसर इज सैटिस्फाइड, इफ प्रॉपर ऑफिसर इज सैटिस्फाइड दैट एवरीथिंग इज फाइन, देन नो इश्यूज. ऑफ कोर्स कन्वेंस इज रिलीज्ड. करेक्ट. कन्वेंस रिलीज हो जाएगी. बट अगर प्रॉपर ऑफिसर सेटिस्फाइड नहीं है, एंड प्रॉपर ऑफिसर के अकॉर्डिंग टैक्स इवेजन हो रहा है या गलत गुड्स डॉक्यूमेंट्स कैरी हो रहे हैं, इट आफ्टर कैरिंग आउट द इंस्पेक्शन, इन दिस केस इफ प्रॉपर ऑफिसर इज नॉट सेटिस्फाइड, देन यहां प्रॉब्लम आएगी. बिकॉज 68 में आपने इंस्पेक्शन किया, सब बराबर है, तो कन्वेंस इज रिलीज्ड. पेज नंबर 277 पे ये स्पेशल मैकेनिज्म दिया है, और साथ में सीबीएसई सर्कुलर भी है. रीड दैट वंस आफ्टर अंडरस्टैंडिंग इट हियर. पेज नंबर 277 से पहले इंस्पेक्शन होगा, 3 दिन में इंस्पेक्शन खत्म होगा. तीन दिन में इंस्पेक्शन खत्म हुआ, प्रॉपर ऑफिसर इज नॉट सेटिस्फाइड, सो प्रॉपर ऑफिसर shall make inspection report. A proper officer proper inspection report banayenge within 3 days. Within 3 days of conclusion of inspection. Aur proper officer apne inspection ka pura explanation isme denge. Ye report banegi. Aur dhyan rakho, yahan proper officer satisfied nahi hai. We are continuing in this case only. This case is over. Because conveyance release ho gaya, this matter is over.
But on this side, if proper officer is not satisfied, he will pass or he will make the inspection report within 3 days of the conclusion of inspection. Or inspection conclude karne ke baad, proper officer, I am writing here, proper officer to give seizure order, because of good seize ho jayenge including conveyance in MOV 6. This form number MOV 6 is on page number 279. Seizure order ho gaya in MOV 6. Now goods are seized. Why? Because your conveyance inspection proper officer is not satisfied. So give seizure order in MOV 6 and also pass or also give notice to pay tax plus penalty in MOV 7. Do cheeje ek saath hogi dekho. Seizure hoga MOV 6 mein. Correct. And notice to pay in MOV 7. Agar proper officer satisfied nahi hai, to pehle inspection 68 is over. Ab agar proper officer satisfied nahi hua, to yahan se humne section 129 start kar diya hai. Yani 129 yahan picture nahi aayega jahan inspection mein sab kuch barabar mila. 129 picture mein kab aayega? Jab 68 mein inspection hua aur kuch discrepancies mili ya kuch excess goods mile ya tax evasion mila. 129 says proper officer to give seizure order and also give notice to pay tax plus penalty in MOV 7. Ab samjho 129 section apply ho gaya hai, page number 278 mein diya hai, 278 kitna tax aur penalty manga jayega ye depend karta hai 129 1 mein. Teen cases diye hain, 3 cases are given. This is section 129 1. कितना टैक्स पेनल्टी मांगा जाएगा? 129.1 A के अकॉर्डिंग अगर डिस्क्रिपेंसी में, कैसी डिस्क्रिपेंसी होती है देखो, हो सकता है ईवी बिल में लिखा हो आप बैग्स कैरी कर रहे हो बट ट्रक के अंदर टिफिन बॉक्सेस मिले हैं, सो ऑफ कोर्स गुड्स सीज कर लिए गए हैं. अब आपको नोटिस दिया जाएगा दैट पे टैक्स पेनल्टी. अगर ओनर ऑफ गुड्स नॉट पर्सन इन चार्ज, if owner of goods is known and he is coming forward, if owner of goods is known and coming forward, yani documents at least aapne pakke banaye hain aur owner ka naam address sab pata hai, clause b mein hum kab aayenge? Clause b mein aayenge if owner not known, this is clause B, or not coming forward. Yahan aisa case hai jahan truck mila documents hi nahi hai. So of course the proper officer is not sure. Is case mein proper officer MOV 07 mein, MOV 07 mein notice dega for tax plus 100% of tax as penalty, 100% of tax as penalty. और ध्यान रखो अगर इतना आपने पे कर दिया then matter stands over. यहां हम 73 अप्लाई कर रहे हैं कि 15% पे करना है etc. You pay 100% of tax as penalty if you pay, goods are released. But अगर आप clause B में हैं तो MOV 07 to demand tax plus 50% of value of goods. Keep in mind it is not 50% of tax, 50% of value of goods as penalty. Yahan penalty thoda higher hoga. Penalty higher hoga because owner is a. Ye MOV 07 ki liability hai, tax or penalty ki. Ye yaad rakhni hai. Even given
that if goods are exempt goods. Now, if goods are exempt goods, then there is no meaning of fraudulently carrying them. They're exempt goods and you have not kept them properly in your vehicle. And also, 129 is applicable. But then you have to pay only 2% of value or rupees 25,000, whichever is less. Whichever is less is penalty. Tax to pay nahi karna hai because goods exempt hai. So agar goods exempt hai, to sirf itni hi liability hai. That is 25,000 maximum. Haan, agar aap is side ho, owner is not known. And jo goods pakde gaye hai, wo goods exempt hai. Exempt hai to truck mein kaun hona chahiye tha? Kya EV bill required hai, agar exempt goods hai? Answer is no. Bill of supply hona chahiye proper. अकाउंट चाहिए. अगर गुड्स एग्जम्प्ट है, ओनर इज नॉट नोन, देन पेनल्टी इज 5% ऑफ वैल्यू और 25,000, विच एवर इज लेस. सो इफेक्टिवली जो एग्जम्प्ट वाला पोर्शन है वो प्रोविजन इंपॉर्टेंट नहीं है. व्हाट इज रिलेवेंट यू हैव टू रिमेंबर इज दिस. टैक्सेबल गुड्स है, MOV 07 में आपसे ये डिमांड किया जाए क्लॉज बी में. एंड क्लॉज सी सेज नो नीड टू पे सफिशियंट सिक्योरिटी और श्योरिटी. CBEC ने क्लैरिफाई किया है 100% बैंक गारंटी कैन बी फर्निश्ड. क्लॉज सी के अंदर 100% बैंक गारंटी कैन बी फर्निश्ड. सो क्लॉज सी जनरली वो लोग जाते हैं जो क्लॉज ए में रहते हैं. इंस्टेड ऑफ पेइंग दिस मनी 100% ऑफ टैक्सेस पेनल्टी रादर दे फर्निश अ बैंक गारंटी. 129(1) सेज प्रॉपर ऑफिसर ने इंस्पेक्शन के बाद MOV 7 दिया. ए और बी में आपने पे कर दिया या फिर सी में जितना पे करना था उसका बैंक गारंटी दे दिया. इफ पेमेंट इज मेड, इफ पेमेंट इज मेड एज पर ए बी या फिर ए बी में जो भी आपको एप्लीकेबल है आपने सी में सिक्योरिटी दे दी, देन प्रॉपर ऑफिसर टू रिलीज द गुड्स. तो प्रॉपर ऑफिसर गुड्स रिलीज कर देंगे. करेक्ट, गुड्स विल बी रिलीज्ड. बट कीप इन माइंड ये जो पेमेंट करना है या सिक्योरिटी देनी है ए बी सी में, this has to be done within 14 days. 14 days from what date? 14 days from MOV 07, jo notice mila hai. To proper officer goods release kar denge and appropriate kar lenge. Jo aapne payment kar diya, that will be appropriated and will appropriate the payment with liability. जो आपने पेमेंट किया वो एडजस्ट कर लेंगे विद द लायबिलिटी बाय पासिंग एन ऑर्डर. बाय पासिंग एन ऑर्डर, दिस ऑर्डर विल बी पास्ड ओके. ऑर्डर नंबर इज नॉट गिवन, द ऑर्डर विल बी पास्ड जो आपने पे किया. और अगर बैंक गारंटी दी है तो ऑर्डर पास करने के बाद बैंक गारंटी एग्जीक्यूट कर लेंगे. लाइबिलिटी विल बी पेड ऑफ. असेसी इफ अग्रीव्ड बाय द एंटायर प्रोसीडिंग, तो ये जो ऑर्डर पास हुआ है असेसी इसके अगेंस्ट अपील कर सकता है. अगर अपील में असेसी जीत जाता है कि कोई भी डिस्क्रिपेंसी नहीं थी अननेसेसरी, उससे व्हीकल को रोका गया, सीज किया गया, पेनल्टी मांगी गई, और अगर अपील एंड अथॉरिटीज असेसी के फेवर में डिसीजन दे, तो ये जो पे किया आपने ऑफ कोर्स दैट विल बी रिलीज्ड. प्रॉब्लम इफ असेसी डू नॉट पे विद इन 14 डेज, अगर असेसी 14 डेज में पे नहीं करता, अब अगर असेसी ने 14 डेज में पे नहीं किया है तो ध्यान रखो MOV 07 नोटिस आपको दिया गया है. करेक्ट,
बट आपने 14 डेज में पे नहीं किया, नॉट पेड इन 14 डेज. नोटिस आपसे टैक्स पेनल्टी मांग रहा था बट आपने 14 डेज में पे नहीं किया. बुक में पेज नंबर 280 पे दिया है, अगर पेमेंट नहीं किया इन दैट केस फर्दर प्रोसीडिंग्स विल बी इनिशिएटेड. अब क्या फर्दर प्रोसीडिंग्स होगी, देखो सीजर तो हुआ है, अब फर्दर प्रोसीडिंग्स होगी अंडर सेक्शन 130, दैट इज कॉन्फिस्केशन. अगर सीज थे और आप पे कर देते एज पर क्लॉज ए बी सी, तो देखो गुड्स रिलीज हो जाता, फाइनल ऑर्डर पास हो जाता. इफ यू आर अग्रीड बाय द ऑर्डर यू कैन फाइल अपील. बट अगर आपका व्हीकल पकड़ा गया, एमओवी 07 मिला, सीजर ऑर्डर मिला एमओवी 06 में, 14 दिन में आपने ये पेमेंट नहीं किए, तो ऑफकोर्स प्रॉपर ऑफिसर विल इनिशिएट फर्दर एक्शन अंडर 130. 130 इज कॉन्फिस्केशन. अब देखो अगर 130 का एक्शन चालू हुआ तो प्रॉपर ऑफिसर टू गिव शो कॉज नोटिस अगेन. अब एक्चुअली स्पीकिंग ये जो एमओ का नोटिस इसको आप भूल जाओ, 130 में कॉन्फिस्केशन करने के लिए प्रॉपर ऑफिसर नोटिस देगा और उस नोटिस में प्रॉपर ऑफिसर विल डिमांड प्रॉपर ऑफिसर टू गिव शो कॉज. दिस शो कॉज विल बी अंडर सेक्शन 130. ये शो कॉज नोटिस आपसे प्रपोज करेगा, नंबर वन कि आप गुड्स पे टैक्स भरो, नंबर टू पेनल्टी. अब पेनल्टी लगेगी अंडर सेक्शन 122, मोस्टली अंडर 122(1), 100% होगी पेनल्टी, प्लस शो कॉज नोटिस कॉन्फिस्केशन डिमांड करेगा. एंड ऑफकोर्स आपको ऑप्शन टू पे रिडेम्पशन फाइन देगा. ये प्रॉपर कॉन्फिस्केशन प्रोसीडिंग्स है. अभी देखो जब हमने प्रिमाइसिस का सर्च किया तो आई टोल्ड यू प्रिमाइसिस के केस में सर्च हुआ, ड्यूरिंग सर्च गुड्स विल बी सीज्ड एंड सीजर के बाद विद इन 6 months यू विल गेट शो कॉज नोटिस फॉर कॉन्फिस्केशन. यहां थोड़ा अलग प्रोसीजर फॉलो हुआ, सीजर करते ही आपको पे करने का चांस मिला, इफ नॉट पेड देन 130 कॉन्फिस्केशन का शो कॉज विल कम, यू मे स्टिल विल नॉट पे. सो ऑफ कोर्स ऑर्डर इन ओरिजिनल विल बी पास्ड बिकॉज आपको अगर शो कॉज आएगा, आपने अभी तक पे नहीं किया है, ये शो कॉज आपको मिला, तो ऑफ कोर्स असेसी टू फाइल रिप्लाई, बिकॉज असेसी के अकॉर्डिंग पूरा प्रोसीडिंग ही बेकार है, यू विल फाइल रिप्लाई. तो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी ऑर्डर इन ओरिजिनल पास करेंगे विच इज अपीलेबल. ऑर्डर इन ओरिजिनल में हो सकता है एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी पूरा प्रोसीडिंग ड्रॉप कर दे, मैटर इज ओवर. हो सकता है कि गुड्स लायबल फॉर कॉन्फिस्केशन है एंड यू हैव टू पे पेनल्टी रिडेम्पशन फाइन, अपीलेबल ऑर्डर इन ओरिजिनल होगा. सो असेसी आगे अपील कर सकता है. बट बस क्या हुआ, अगर आप 14 डेज में पे कर देते तो इस ऑर्डर के अगेंस्ट अपील कर देते, कॉन्फिस्केशन नहीं होता. बट आपने पे नहीं किया तो ये ऑर्डर जाएगा और ये ऑर्डर के अगेंस्ट अपील करनी पड़ेगी. गुड्स आपके अभी भी स्टक रहेंगे क्योंकि अभी तक आपने गुड्स रिलीज नहीं किए हैं. इस ऑर्डर इन ओरिजिनल में, जो पेनल्टी लगेगी अंडर 122 प्लस जो रिडेम्पशन फाइन लगेगी, दिस पेनल्टी एंड रिडेम्पशन फाइन मस्ट बी मोर देन पेनल्टी अंडर सेक्शन 129(1). यानी ये जो पेनल्टी लग रही थी 100% ऑफ वैल्यू ऑफ गुड्स, 100% ऑफ टैक्स, एटलीस्ट ये पेनल्टी एंड ये ऑप्शन टू बी रिडेम्पशन फाइन टेकन टुगेदर मस्ट बी equal to or more than, penalty under 129(1). This is an easy condition, इस पे ज्यादा emphasis करने की जरूरत नहीं है.
You have to remember the conveyance confiscation procedure in this manner. कि कन्वेंस प्रोसीजर में, as I said, पेज नंबर 277 से दिया है, 277 से लेके 282 तक, किस तरह से इस पूरे प्रोसेस को याद रखना है, करेक्ट, how to remember, now, अगर मैं 68 से चालू करता हूँ, 68 now effectively is inspection or the conveyance. Inspection से मैं 129 में आ सकता हूँ. 129 is seizure का order plus pay tax and penalty. और कितना tax और penalty pay करना पड़ेगा as per 129.1. Correct? 129.1 A, 129.1 B और 129.1 C. ये सीजर ऑर्डर है एमओवी 6 में और ये टैक्स और पेनल्टी पे करना है एमओवी 7 जो प्रॉपर ऑफिसर ने नोटिस दिया. अब समझो आपने यहां पे कर दिया, पेड, और कितने दिन में पे करना है, इन 14 डेज. पेड इन 14 डेज, मैटर ओवर, करेक्ट, ऑर्डर पास्ट. And rather I would say matter over की जगह goods released, order is passed, of course can be appealed. आप appeal कर सकते हो, but यहां कोई confiscation वगैरह नहीं हुआ है, plus आपके goods भी release हो गए हैं. Appeal जीत गए तो जो pay किया आपको refund मिल जाएगा. लेकिन अगर आपने pay नहीं किया, not paid in 14 days, जैसे ही मैं बोलता हूं मैंने pay नहीं किया, ये वाला amount 129.1 ABC not paid in 14 days, तो फिर 130 applies. 130 में show cause comes. This show cause will ask tax, penalty, confiscation and redemption fine. यानी confiscation होगा तो redemption fine का option दिया जाएगा. अब यहां पे भी order pass होगा क्योंकि SSC pay तो नहीं करेगा, pay करना होता तो पहले ही कर देता. Order to be passed. Of course this order can be appealed. अब ध्यान रखो यहां पे confiscation हो रहा है, therefore goods का confiscation भी हो सकता है, truck का खुद का confiscation भी हो सकता है. Truck का redemption fine, goods पे जो tax है उससे ज्यादा नहीं होगा, करेक्ट, जैसा हमने confiscation में पढ़ा था. So यहां 130 apply हो रहा है. अगर 130 apply हुआ तो फिर कई दिन तक आपके goods release नहीं होंगे, because order generally आपके against ही रहेगा. अब आपको उस order के against appeal करनी पड़ेगी. अपील अगर आप जीत जाते हो तो ऑफ कोर्स आपके गुड्स रिलीज हो जाएंगे. प्रैक्टिकली ऑफ कोर्स एसएससी क्या करने वाला है, अगर इंस्पेक्शन में कुछ गड़बड़ मिली और गुड्स सीज हुए तो पहले एसएससी पे करेगा और गुड्स रिलीज करवाएगा. रिलीज करवाने के बाद ही वो इस ऑर्डर के अगेंस्ट अपील करेगा, तो वो इस तरफ नहीं आना चाहेगा. ये कन्वेंस का प्रोसीजर है. देयर आर प्रैक्टिकल वन और टू थिंग्स गिवन in this chapter, so that also from the book can be referred to understand this. And circular and the provision on page 277 should be done. Just need to have a good brief about this entire topic because thoda sa complicated hai. Exam mein isse bahut zyada questions nahi aaye hain. After this, we have to cover chapter on offenses and prosecution. This is section 132 of CGST. जो बुक है उसमें this particular chapter offenses and prosecution is given on page number 314. Page number 314. In prosecution is criminal action to the department. Of course, department tax, interest, penalty mangne ke alawa, assessee ke against criminal application bhi file kar sakti hai. Agar criminal application file karti hai, to assessee ko imprisonment ho sakta hai.
हमने शो कॉज नोटिस के चैप्टर में 73-74 में पढ़ा, इवन इफ यू कंक्लूड ऑल द प्रोसीडिंग्स प्रोसीडिंग्स अंडर सेक्शन 1-2 विल नॉट बी प्रोसीडिंग्स कंक्लूड नहीं होती है. 132 में लिखा है मेनली 132 जो पेज नंबर 314 पे दिया है. फ्यू क्लॉजेस आई एम राइटिंग से फॉर एग्जाम्पल सप्लाई गुड्स और सर्विसेज विदाउट इनवॉइस तो टैक्स इवेशन है, या फिर गिविंग इनवॉइस विदाउट सप्लाई, या फिर कलेक्ट टैक्स बट नॉट पेड टू द गवर्नमेंट. देखो ये सारे वो ग्राउंड्स है जो 122(1) में पेनल्टी में भी थे और यहां इंप्रिजनमेंट के लिए भी है. नॉट पेड फॉर मोर देन 3 months फ्रॉम ड्यू डेट, एक क्लॉज है आईटीसी फ्रॉडुलेंटली टेकन, एक्सेट्रा. नो नीड टू रिमेंबर दीज क्लॉजेस. 132 में लिखा है अगर ये सब ऑफेंसेस आप करते हो और फिर अमाउंट वाइज क्या, अगर 5 करोड़ से टैक्स इवेड किया या 5 करोड़ से ज्यादा का टैक्स इन्वॉल्व है तो 5 साल तक इंप्रिजनमेंट हो सकता है. 2 करोड़ से 5 करोड़ तक का है तो 3 साल इंप्रिजनमेंट हो सकता है. लाइक दिस पेज नंबर 315 पे पनिशमेंट दिया हुआ है. हमें ऑफकोर्स ये पनिशमेंट याद रखने की जरूरत नहीं है. इतना याद रखो कि जीएसटी में अगर आपने ये ऑफेंसेस किए तो मैक्सिमम इंप्रिजनमेंट इज अप टू 5 years. मैक्सिमम इंप्रिजनमेंट इज अप टू 5 years. लेकिन लॉ में लिखा है कैन नॉट बी लेस देन 6 months. इसका मतलब है अगर एक बार डिपार्टमेंट ने क्रिमिनल एप्लीकेशन फाइल कर दी तो 6 महीने से कम का इंप्रिजनमेंट नहीं हो सकता. नॉट लेस देन 6 months अनलेस कोर्ट रिकॉर्ड्स स्पेशल एंड एडिक्वेट रीजन. यानी 6 महीने से नीचे भी जा सकते हैं अगर कोर्ट स्पेशल या एडिक्वेट रीजन रिकॉर्ड करे. रिकॉर्ड स्पेशल एंड एडिक्वेट रीजन इन इट्स ऑर्डर, बट अदरवाइज 6 महीने के नीचे इंप्रिजनमेंट नहीं होगी. लॉ में लिखा है एज ऑफ अक्यूज्ड, फैक्ट दैट टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी एक्सेट्रा इज पेड, फैक्ट दैट अक्यूज्ड इज नॉट प्रिंसिपल ऑफेंडर, यानी मास्टरमाइंड कोई और है, या फिर फैक्ट दैट अक्यूज्ड इज फर्स्ट टाइम अक्यूज्ड और फर्स्ट टाइम बीइंग कॉट. ये 4 रीजन दिए हैं लॉ में कि ये 4 रीजन स्पेशल या एडिक्वेट रीजन नहीं है. नॉट स्पेशल एंड एडिक्वेट फॉर इंप्रिजनमेंट ऑफ लेस देन 6 months. नाउ द मीनिंग इज या एडिक्वेट रीजन नहीं है फॉर अवॉर्डिंग लेस देन 6 months इंप्रिजनमेंट. देखो अगर डिपार्टमेंट क्रिमिनल एप्लीकेशन फाइल करेगी और एसएससी को लगता है उसके अगेंस्ट काफी सारे एविडेंसेस है तो एसएससी को इंप्रिजनमेंट होगा. बड़ा केस है अगर 5 साल तक का इंप्रिजनमेंट हो सकता है तो लॉ में लिखा है कोर्ट कम से कम 6 महीने का तो जेल देगी. ये 4 डिफेंस एसएससी रेज नहीं कर सकता, यानी कुछ नया सोचना पड़ेगा लॉयर को. इन 4 बेसिस पे 6 महीने से कम का इंप्रिजनमेंट नहीं होगा.
ऑफ कोर्स सम जो अक्यूज्ड या कन्विक्टेड जो एसएससी है वो लेडी है शी कैन रेस अ ग्राउंड दैट शी हैज फुल फैमिली टू लुक अपॉन देयरफॉर कोर्ट शुड बी लीनियंट इनफ नॉट टू गिव इम्प्रिजनमेंट फॉर 6 months ऑफ कोर्स इन दैट ग्राउंड कोर्ट में अवॉर्ड इम्प्रिजनमेंट टू ओनली 1 month बीइंग अ लेडी ऑफ कोर्स इज नॉट बार्ड इन द लॉ नेगेटिव रीजंस में वो रीजन नहीं लिखा है सो कुछ स्पेशल सोचना होगा टू गेट इम्प्रिजनमेंट ऑफ लेस देन 6 months अदरवाइज कोर्ट विल सर्टेनली पनिश करेक्ट फॉर मिनिमम 6 months देखो क्या प्रोसिक्यूशन का प्रोसीजर होता है करेक्ट प्रोसिक्यूशन का प्रोसीजर अगर किसी केस में और हर केस में प्रोसिक्यूशन नहीं होगा अगर किसी केस में टैक्स इवेजन एक्सेट्रा फाउंड होता है अगर डिटेक्ट हुआ देन शो कॉज नोटिस जनरली 73 और 74 में दिया जाता है हम 74 लिख रहे हैं क्योंकि प्रोसिक्यूशन के लिए फ्रॉड्यूलेंट इंटेंट ऑफ कोर्स जरूरी है तो शो कॉज दिया 74 में शो कॉज दिया है अंडर सेक्शन 74 फॉर टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी कॉन्फिस्केशन अगर कमिश्नर को लगता है इफ कमिश्नर फील कि बड़ा केस है एसएससी हैबिचुअल ऑफेंडर है कमिश्नर ऑफ जीएसटी मे ऑथराइज प्रोसिक्यूशन ऑल्सो नॉट इन ऑल केसेस में सिर्फ और ध्यान रखो ये जो प्रोसिक्यूशन ऑथराइज किया इस ऑर्डर के अगेंस्ट आप अपील भी नहीं कर सकते दिस इज नॉन अपीलेबल कमिश्नर खुद इंप्रिजनमेंट नहीं देगा कमिश्नर ने सिर्फ ऑथराइज किया प्रोसिक्यूशन द मोमेंट कमिश्नर ऑथराइज प्रोसिक्यूशन देयरफॉर डिपार्टमेंट टू फाइल क्रिमिनल एप्लीकेशन बिफोर सेशन कोर्ट प्रोबेबली और एनी क्रिमिनल कोर्ट ऑफ अप्रोप्रिएट ज्यूरिसडिक्शन क्रिमिनल एप्लीकेशन अगेंस्ट एसएससी अब क्रिमिनल कोर्ट डिसाइड करेगी कि इंप्रिजनमेंट होगा या नहीं होगा डिपार्टमेंट ने क्रिमिनल एप्लीकेशन फाइल कर दी ऑफ कोर्स कोर्ट को लगेगा अगर कि ये सब नॉन कंप्लायंस या एसएससी ने किया है तो कोर्ट विल गिव इंप्रिजनमेंट अप टू 5 years नॉट लेस देन 6 months लॉ में लिखा है कोर्ट शेल प्रिज्यूम मेंसरे गिल्टी माइंड है ये कोर्ट को प्रिज्यूम करना है जनरली क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन में फ्रॉड्यूलेंट इंटेंट होना बहुत मैंडेटरी है टैक्स लॉ सेज कोर्ट शेल प्रिज्यूम मेंसरे इंटेंट फ्रॉड्यूलेंट नहीं है ये बर्डन एसएससी पे आ जाएगा डिपार्टमेंट को कुछ प्रूव नहीं करना है बर्डन टू प्रूव इज शिफ्टेड टू एसएससी एसएससी प्रूव करे कोर्ट के सामने कि उसने जानबूझ के टैक्स इवेड नहीं किया है अदरवाइज कोर्ट विल प्रिज्यूम मेंसरे अब देखो इस तरफ शो कॉज आया है उधर क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन चालू है समझो ऑर्डर इन ओरिजिनल ने इफ ऑर्डर इन ओरिजिनल ड्रॉप द एलिगेशन ऑफ फ्रॉड एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को लगता है कि फ्रॉड है ही नहीं इस केस में सीबीआईसी क्लैरिफाइड देन डिपार्टमेंट टू विदड्रॉ द प्रोसिक्यूशन एप्लीकेशन तो डिपार्टमेंट को प्रोसिक्यूशन भी विड्रॉ करना होगा बिकॉज अगर डिपार्टमेंट को लगता है कि फ्रॉड नहीं है तो क्रिमिनल केस फाइल नहीं करना है इसका मतलब है अगर शो कॉज दिया तो ऑर्डर भी एसएससी के अगेंस्ट आए और ऑर्डर में फ्रॉडलेंट इंटेंट कंफर्म होना चाहिए अगर ऑर्डर ने ड्रॉप कर दिया फ्रॉड का इंटेंट तो फिर क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट विड्रॉ कर लेगी सर्टेनली ऑर्डर में फ्रॉड इंटेंट रहेगा बिकॉज देयरफॉर ओनली कमिश्नर हैज ऑथराइज्ड प्रोसिक्यूशन ऑल्सो एक बार कमिश्नर ने ऑथराइज किया प्रोसिक्यूशन तो फिर जेल होना कंपल्सरी हो गया बिकॉज 6 महीने से नीचे कोर्ट इंप्रिजनमेंट जनरली नहीं देगी इसीलिए लॉ में अगर फाइल हो गया या किसी एसएससी को लगता है कि उसको क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन हो सकता है तो अक्यूज्ड पर्सन के पास ऑप्शन होता है कि वो कंपाउंड कर सकता है
accused may compound the offences before or after criminal prosecution is initiated. अब देखो अगर आपके पास कोई उपाय नहीं बचा तो आप कंपाउंडिंग कर सकते हो बिफोर और आफ्टर द प्रोसिक्यूशन इज इनिशिएटेड. इसे हम कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंस बोलते हैं. इन दिस केस असेसी जो है उसे कंपाउंडिंग फी पे करना है, पे कंपाउंडिंग फी एंड डिपार्टमेंट विल नॉट प्रोसिक्यूट. और अगर प्रोसिक्यूशन एप्लीकेशन फाइल कर दी है तो ऑफकोर्स डिपार्टमेंट विल विदड्रॉ द एप्लीकेशन. सिर्फ आपसे क्या मांगा जा रहा है, यू आर रिक्वायर्ड टू पे अ कंपाउंडिंग फी. दिस विल बी इन एडिशन टू टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी जो आपने ऑलरेडी पे की है. ये लॉसेस नॉट लेस देन 50% और रुपीज 10,000 whichever is higher, and compounding fee shall not be more than 150% or rupees 30,000 whichever is higher. ये CGST का compounding fee है, same amount SGST में भी होगा. ये compounding fee आपको pay करनी है. समझो आपने 50 करोड़ tax evade किया तो compounding fee will be not less than 25 crores, not more than 75 crores. कंपाउंडिंग ऑफिसर डिसाइड करेगा विच विल बी कमिश्नर ओनली. वो कंपाउंडिंग फी लेगा और आपके लिए प्रोसिक्यूशन खत्म हो जाएगा. यानी अगर कभी भी किसी भी फ्रॉडुलेंट केस में ऐसे पकड़े जाता है तो या तो ऐसा होगा कि डिपार्टमेंट प्रोसिक्यूशन इनिशिएट नहीं करेगी. अगर प्रोसिक्यूशन इनिशिएट नहीं किया तो नो प्रॉब्लम, बट अगर इनिशिएट कर दिया तो भी एसएससी के पास ये एक ऑप्शन हमेशा रहता है कि वो क्या करवा सकता है, ही मे गो फॉर कंपाउंडिंग. लॉ में लिखा है, लेकिन कुछ ऐसे केसेस है जहां पे कंपाउंडिंग इज नॉट अलाउड. ये एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कब कंपाउंडिंग अलाउड नहीं है. और ध्यान रखो जहां कंपाउंडिंग अलाउड नहीं हुआ वहां आपको फिर मिनिमम 6 महीने का इंप्रिजनमेंट होगा, बिकॉज आपके पास बाहर निकलने का अब कोई रास्ता अवेलेबल नहीं है. किन केसेस में कंपाउंडिंग अलाउड नहीं है वो बुक में पेज नंबर 319 में दिया है. ऑन पेज नंबर 319 कंपाउंडिंग इज नॉट अलाउड इन फॉलोइंग केसेस. एटलीस्ट 3-4 पॉइंट याद रखो, जैसे कंपाउंडिंग इज नॉट अलाउड फॉर एन अक्यूज्ड हु हैज बीन कन्विक्टेड वंस. अगर कोई एसएससी एक बार पहले ही इंप्रिजन हो चुका है जीएसटी में तो सेकेंड टाइम ऑफेंस करता है, डिपार्टमेंट क्रिमिनल एप्लीकेशन फाइल करता है, अब उसके पास कंपाउंडिंग का चांस नहीं है. फॉर अक्यूज्ड हु हैज ऑल्सो कमिटेड और फॉर अक्यूज्ड whose offense in GST, जिस चीज के लिए GST में पकड़ा गया है, is also an offense under other laws. समझो आपने GST में tax evasion किया और वो tax evasion activity money laundering या FEMA में भी offense है, तो फिर आपको यहां compounding नहीं मिलेगी. Third, फॉर accused who has compounded once. अगर आपने लाइफ में एक बार कंपाउंडिंग कर ली है, वापस पकड़े गए, वापस कंपाउंडिंग नहीं होगी. पेज 319 पे पॉइंट ए से लेके पॉइंट एफ तक दिया है, जिसमें ई और एफ इग्नोर करो. पॉइंट ए से पॉइंट डी है, मैंने ए और बी को मर्ज कर दिया है. तीन ग्राउंड आप याद रख सकते हो जहां कंपाउंडिंग अलाउड नहीं है या एसएससी जहां कंपाउंडिंग नहीं कर सकता. सो ऑफेंसेस और प्रोसिक्यूशन क्वेश्चन में एक तो ये याद रखो नॉट स्पेसिफिक और एडिक्वेट रीजन, दूसरा याद रखो कि मैं कंपाउंडिंग के लिए जा सकता हूं, तीसरा याद रखो किन केसेस में नहीं है. एक और क्वेश्चन
For example, अगर किसी केस में टैक्स इवेजन कंपनी ने किया हो, इफ अक्यूज्ड इज कंपनी, देन व्हाट विल हैपन? कंपनी एज वेल एज पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर अफेयर्स ऑफ द कंपनी, यानी डायरेक्टर्स एक्सेट्रा. कंपनी एज वेल एज पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर अफेयर्स ऑफ द कंपनी, बोथ आर लायबल फॉर प्रोसिक्यूशन. सो अगर कंपनी ऑफेंस करती है तो कंपनी के डायरेक्टर्स, मैनेजर्स एक्सेट्रा भी लायबल है. कंपनी को इंप्रिजनमेंट नहीं होगा, फाइन्स लगेगी, बट डायरेक्टर्स या इंडिविजुअल्स को इंप्रिजनमेंट होगा. जिन इंडिविजुअल्स के अगेंस्ट डिपार्टमेंट ने क्रिमिनल एप्लीकेशन फाइल की, उनके पास हमेशा एक डिफेंस रहेगा टू से दैट वो कंपनी में टैक्स मैटर्स हैंडल नहीं करते हैं. इफ दे विल बी एबल टू सक्सेसफुली प्रूव, कोर्ट विल रिलीज देम. अदरवाइज कोर्ट विल प्रिज्यूम दैट दे आर इन्वॉल्व, बिकॉज मेंस रे इज प्रिज्यूम्ड बाय द कोर्ट. सो ऑफेंसेस एंड प्रोसिक्यूशन चैप्टर में ये कुछ पॉइंट्स है. जो आपको ध्यान रखने हैं, नवंबर 19 ऑफेंसेस एंड प्रोसिक्यूशन में से ऑलरेडी एक क्वेश्चन आ गया है. सो ऑफ कोर्स इन दैट केस इट इज नॉट वेरी इंपॉर्टेंट इफेक्टिवली इन द मे 20 एग्जाम. वन मोर थिंग एंड दैट इज जस्ट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग, पावर ऑफ अरेस्ट. अब देखो, जनरली जहां क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन लॉन्च होगा, द मोमेंट डिपार्टमेंट विल इनिशिएट क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन, ऑफकोर्स अक्यूज्ड को अरेस्ट भी करना होगा. जितने भी ऑफेंसेस होते हैं लॉ में, उन्हें दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है. एक होते हैं बेलेबल, एक होते हैं नॉन बेलेबल. जो बेलेबल है वो जनरली नॉन कॉग्निजिबल है, और जो नॉन बेलेबल है वो जनरली कॉग्निजिबल है. नॉन कॉग्निजिबल का मतलब है प्रॉपर ऑफिसर अरेस्ट नहीं कर सकते अनलेस मैजिस्ट्रेट ऑर्डर इज देयर. कॉग्निजिबल का मतलब है प्रॉपर ऑफिसर खुद अरेस्ट कर सकते हैं. ये ऑफेंसेस सीरियस नेचर के होते हैं, ग्रेव ऑफेंसेस है. ये ऑफेंसेस छोटे ऑफेंसेस होते हैं या माइनर ऑफेंसेस होते हैं, करेक्ट, जिनमें डायरेक्ट अरेस्ट नहीं होगा, मैजिस्ट्रेट परमिशन इज रिक्वायर्ड. जीएसटी लॉज में पेज नंबर 317 में लिखा है, नॉन बेलेबल और कॉग्निजिबल ऑफेंसेस, सप्लाई ऑफ गुड्स विदाउट इनवॉइस, इनवॉइस विदाउट सप्लाई, कलेक्ट टैक्स नॉट पेड, आईटीसी फ्रॉडलेंटली टेकन. ये जो केसेस हमने बोर्ड में एग्जाम्पल में लिखे हैं, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 विथ एटलीस्ट 5 crore टैक्स इन्वॉल्व, विद एटलीस्ट 5 crore टैक्स इन्वॉल्व, ये ऑफेंसेस नॉन बेलेबल कॉग्निजिबल है, आर नॉन बेलेबल एंड कॉग्निजिबल. ऑल अदर ऑफेंसेस जितने भी एक्ट में दिए हैं, ऑल अदर ऑफेंसेस आर बेलेबल एंड नॉन कॉग्निजिबल, करेक्ट. ये ब्रेकअप आप याद रख सकते हो. अब देखो, जो बेलेबल और नॉन कॉग्निजिबल है, यहां प्रॉपर ऑफिसर कैन नॉट अरेस्ट, करेक्ट, एक्सेप्ट विथ परमिशन ऑफ कोर्ट. बट यहां प्रॉपर ऑफिसर मे अरेस्ट डायरेक्टली विदाउट परमिशन ऑफ द कोर्ट, और अरेस्ट करने के बाद कोर्ट में ले जा सकता है असेसी को. यहां अगर कोर्ट का परमिशन मिला तो ही अरेस्ट होगा, बट अगर अरेस्ट हुआ तो प्रॉपर ऑफिसर मे रिलीज द पर्सन ऑन बेल. लेकिन यहां प्रॉपर ऑफिसर अरेस्ट कर सकता है, लेकिन प्रॉपर ऑफिसर
cannot give, cannot grant bail to accused. Accused को bail लेनी है तो court में जाना होगा. Correct? So दोनों opposite provisions है. बस इतना brief background offences के लिए. For CA final exams is sufficient. Correct? This one is more than required. Questions may come from any of these points. Even November 19 also, we have done in the classes, and that question only came in the exam. Question was, क्या prosecution initiate होने के बाद भी compounding कर सकते हैं? And understand the line. Accused may compound before or after the criminal prosecution is initiated. So it was a very simple question given in the exam. So with this, common topic part, offences prosecution is all over. अभी एक छोटा सा point है जो lately you can say clarified हुआ है, अभी तक exam में नहीं आया है, but they may ask in the exam, and that is, do we have in syllabus the IGST Act 2017, but we always tend to do questions on SGST, CGST, etc. So समझो अभी CGST Act में हमने provisions पढ़े हैं. Exam में be careful in the questions whether they are asking questions from CGST or from IGST. SGST remaining same. समझो CGST Act में a service is exempt. Now of course therefore same exemption will be there in IGST also, interstate also will be exempt. But, correct? Ye exemption nahi hoga. Service is exempt because government ne notification issue kiya hai. To IGST Act mein bhi of course ये exempt होगा, लेकिन IGST Act के लिए एक separate notification required है. Correct? इसीलिए government जब भी कोई exemption देती है, तो एक notification CGST में आता है, एक notification IGST में आता है. बहुत कम cases है जहां CGST में कुछ दिया है, IGST में नहीं दिया, या बहुत कम cases है जहां IGST में कुछ दिया और CGST में नहीं दिया. So separate notification required that becomes exempt in IGST. हमारे लिए something is exempt in CGST, we'll always presume that notification also came in IGST. समझो किसी product पे CGST 9% है, तो certainly IGST उस product पे 18% होगी, because हम tax rates में CGST plus SGST equal to IGST करते हैं. CGST में इंटरेस्ट रेट 18% पर एनम है. देखो इंटरेस्ट रेट डबल नहीं होगी, IGST में भी इंटरेस्ट रेट 18% पर एनम ही रहेगी. सेम रीजन, ऑफ कोर्स CGST में CGST अमाउंट पे इंटरेस्ट लगेगा, IGST में IGST अमाउंट पे इंटरेस्ट लगेगा. अमाउंट IGST का डबल हो जाएगा टैक्स का, बट इंटरेस्ट रेट विल रिमेन सेम. समझो CGST एक्ट में पेनल्टी है अंडर सेक्शन 125 अप टू रुपीस 25,000. नाउ लॉ क्लैरिफाइज, ये सेम पेनल्टी एसजीएसटी में भी होगी. आईजीएसटी में आपको एब्सोल्यूट अमाउंट डबल कर देने हैं, दिस विल बी अप टू रुपीस 50,000. फॉर एग्जांपल सीजीएसटी में एक पेनल्टी है is 100% of tax. Say this is penalty under section 74, 100% of tax. ध्यान रखो जो percentage form में है वो IGST में भी same रहेगी, 100% of tax. क्योंकि IGST में tax amount double हो जाएगा, तो आपको penalty 200% नहीं करनी है, will remain same. But जैसे कि मैं बोलूं penalty absolute amount में है, जैसे pre-deposit, अगर आप अपील करते हो तो प्री डिपॉजिट इज 10% ऑफ डिस्प्यूटेड टैक्स. अब ये परसेंटेज फॉर्म में है, सब्जेक्ट टू मैक्सिमम ऑफ रुपीस 25 करोड़. ये सीजीएसटी में प्री डिपॉजिट है,
तो एसजीएसटी में कितना होगा? परसेंटेज विल रिमेन सेम, 10% ऑफ डिस्प्यूटेड टैक्स, लेकिन जैसे ही एब्सोल्यूट अमाउंट आया, एब्सोल्यूट अमाउंट को आपको डबल कर देना है, सब्जेक्ट टू मैक्सिमम ऑफ 50 crores. अंडरस्टूड? दी सीजीएसटी सीजीएसटी आईजीएसटी कंपैरिजन, इंटरेस्ट रेट सेम, जीएसटी का रेट, सीजीएसटी एसजीएसटी हाफ हाफ होता है, आईजीएसटी फुल होता है. पेनल्टीज एब्सोल्यूट है तो डबल होनी है, परसेंटेज में है तो सिंगल रहती है. ये प्रोविजन ध्यान रखना है ताकि कोई कंफ्यूजन नहीं हो व्हाइल हैंडलिंग अ सिचुएशन. सो विद दिस आर कॉमन टॉपिक्स पार्ट टू ऑल्सो इज ओवर. सो लास्टली फॉर मे 2020 एग्जाम्स, आई एम जस्ट टेकिंग अ क्विक रिकैप ऑफ फॉरेन ट्रेड पॉलिसी. I told you during the lecture that foreign trade policy is for 4 marks in the exam. So therefore, should devote only appropriate and reasonable time to this topic. We have done the handwritten notes in the class, which are well sufficient, detailed, correct? And you should know the 5 schemes, the basic principles, etc. Of course, foreign trade policy ke liye, one reading of module is required, and please do it, because at times small theoretical question comes from the paragraphs given in the module. For example, in module a paragraph is given on foreign trade policy provision related to import of second hand goods. This is page number 8.12, probably a 15.12 in the old module. Simple provision, it says second hand goods are generally restricted, correct? That is, you need to have authorization required from DGFT. I told you except free category, you always need authorization from DGFT, except कैपिटल गुड्स यानी प्लांट मशीनरी इक्विपमेंट एक्सेट्रा. कैपिटल गुड्स सेकेंड हैंड होंगे तो फ्री है. फ्री मीन्स बिना ऑथराइजेशन आ सकते हैं, लेकिन कैपिटल गुड्स में भी पर्सनल कंप्यूटर, लैपटॉप, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जो है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स सेकेंड हैंड अलाउड नहीं होते हैं बिकॉज दे आर मोर और लेस e-waste. It may happen in the name of second hand some wastage product comes into India which will be difficult to dispose of. So personal computer, electronic items, authorization required. All second hand goods other than capital goods, plant machinery etc., authorization required. So in case in exam they ask a simple small question, what is the policy provisions for second hand goods, you should be able to answer. Isi tarah generally all the other points in customs as well as GST, baggage ke provision, gift, postal, warehousing, duty drawback, ITC. But ye kuch cheeze hain jo dhyan rakhne hai, isliye module ka ek reading essential hai. There's one more point, for example, page number 15.16 pe, 15.16. नए मॉड्यूल में शायद 8.17 पे है, डिनोमिनेशन. ये एक बार एग्जाम में आया है, डिनोमिनेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स, फॉरेन पार्टीज या एक्सपोर्ट कॉन्ट्रैक्ट्स फॉरेक्स में डिनोमिनेटेड होने चाहिए, एफटीपीसीज और कैन बी डिनोमिनेटेड इवन इन आईएनआर आल्सो. फॉरेक्स और आईएनआर कैन बी दी करेंसी फॉर कॉन्ट्रैक्ट्स, फॉर इनवॉइसेस एक्सेट्रा. सो नो प्रोहिबिशन कि आप किसी फॉरेन कस्टमर को आईएनआर में बिल नहीं कर सकते, लेकिन रियलाइजेशन फॉरेक्स में ही होना चाहिए. रियलाइजेशन हैज टू बी इन फॉरेन करेंसी.
फिजिकल एक्सपोर्ट्स पे रियलाइजेशन फॉरेक्स में होना चाहिए या फिर आरबीआई जो अलाउ करती है वोस्ट्रो अकाउंट से नॉन वोस्ट्रो अकाउंट से एक्सेट्रा जो फेमस गाइडलाइंस है, बट कॉन्ट्रैक्ट्स इनवॉइसेस आईएनआर में भी आ सकती है। ये एफटीपी में अगेन एक छोटा सा पैराग्राफ दिया है, वंस इन द एग्जाम दे हैव गिवन दिस आल्सो, सो ये जो छोटे छोटे पैराग्राफ्स है इन्हें ध्यान रखना है। देन इफ वी हैव नॉट कवर्ड दिस, रिवॉर्ड स्कीम्स में ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट्स, करेक्ट, ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट्स मिलती है हमें एमईआईएस में, एसईआईएस में एंड हमने पढ़ा था पोस्ट एक्सपोर्ट ईपीसीजी में, पोस्ट एक्सपोर्ट ईपीसीजी, इन तीन केसेस में हमें ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट्स मिलती है। ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट, करेक्ट दिस, हैज अ वैलिडिटी ऑफ 24 मंथ्स नाउ, आई थिंक वी हैव रिटन 18 मंथ्स, इट इज 24 मंथ्स। और क्या यूज होगा ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट का? ऑफ कोर्स यूज इट टू पे बेसिक कस्टम ड्यूटी, यूज इट टू पे बेसिक कस्टम ऑन इंपोर्ट ऑफ गुड्स। बट आई टोल्ड यू जिन्हें बेसिक कस्टम ड्यूटी लाइबिलिटी नहीं होती है उन एक्सपोर्टर्स को अगर ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट मिला तो ये ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट को मार्केट में बेच भी सकते हैं, कैन बी ट्रेडेड, करेक्ट, दैट इज ट्रांसफरेबल। बट ध्यान रखो जिसे भी बेचा ऑफ कोर्स ही आल्सो मस्ट यूज इट विद इन 24 मंथ्स। ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट कैन बी ट्रेडेड ट्रांसफरेबल, अगर आपने ट्रांसफर किया तो इन जीएसटी इट इज सप्लाई ऑफ गुड्स, जीएसटी में ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट को हम गुड्स मानते हैं। एंड एज ऑफ नाउ गवर्नमेंट ने ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट को एग्जम्प्ट किया है, सो आपके एग्जम्प्ट टर्नओवर में काउंट होता, करेक्ट, ये ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट है जो रिवॉर्ड स्कीम्स में एसएससी को मिलती है। ऑलवेज यू हैव टू बी वेरी क्लियर दैट एमईआईएस एसईआईएस जो रिवॉर्ड स्कीम्स है ये सिर्फ फिजिकल एक्सपोर्टर्स को ही मिलती है, ओनली ऑन फिजिकल एक्सपोर्ट्स, यानी इंडिया के बाहर एक्सपोर्ट किया देन ओनली यू आर एलिजिबल फॉर एमईआईएस एसईआईएस। एग्जाम इफ दे आस्क सप्लाई टू एसईजेड, सप्लाई टू ईओयू या फिर डीम्ड एक्सपोर्ट के ट्रांजैक्शन, क्या इनमें रिवॉर्ड मिलेंगे? आंसर इज नो, रिवॉर्ड इज ओनली ऑन फिजिकल एक्सपोर्ट्स, दैट इज आउटसाइड इंडिया एक्सपोर्ट हुआ तो ही रिवॉर्ड मिलते हैं। ऑफ कोर्स अगर एक्सपोर्ट किया गया बाय एसईजेड तो एसईजेड यूनिट्स को भी रिवॉर्ड मिलते हैं, बट यहां याद रखना है अगर एक्सपोर्ट तो गवर्नमेंट रिवॉर्ड नहीं देती है, यानी फिजिकल एक्सपोर्ट्स पे रिवॉर्ड मिलते हैं एनीबडी हु इज डूइंग फिजिकल एक्सपोर्ट्स, बट ईओयू यूनिट्स को फिजिकल एक्सपोर्ट्स पे भी रिवॉर्ड नहीं है एमईआईएस एंड एसईआईएस। इसके बाद एडवांस ऑथराइजेशन ईपीसीजी, फॉर एग्जांपल एडवांस ऑथराइजेशन और ईपीसीजी में आपने जो एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन फुलफिल करना है एक्सपोर्ट अब ये थोड़ा सा याद रखना है कि एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन फुलफिल करने के लिए आप फिजिकल एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, जैसे ईपीसीजी में 6 times एक्सपोर्ट करना है तो वो फिजिकल एक्सपोर्ट्स भी हो सकता है, वो सप्लाई टू एसईजेड भी हो सकता है, डीम्ड एक्सपोर्ट सप्लाई टू ईओयू भी हो सकता है, डीम्ड एक्सपोर्ट्स अंडर एफटीपी, यानी एडवांस ऑथराइजेशन ईपीसीजी में आपको ईओ फुलफिल करना है तो नॉट नेसेसरी आउट ऑफ इंडिया ही एक्सपोर्ट हो, इट कैन बी इवन डीम्ड एक्सपोर्ट ऑल्सो, इट कैन बी सप्लाई टू एसईजेड ऑल्सो विच कैन बी काउंटेड, बट रिवॉर्ड सिर्फ फिजिकल एक्सपोर्ट्स पे है, ये डिफरेंस हमेशा ध्यान रखना है। एफटीपी में दो दिस वी हैव डन, देयर इज अ स्कीम ऑफ ड्यूटी फ्री इंपोर्ट ऑथराइजेशन,
ड्यूटी फ्री इंपोर्ट ऑथराइजेशन इज मोर ऑफ पोस्ट एक्सपोर्ट स्कीम, जैसे पोस्ट एक्सपोर्ट ईपीसीजी है, दिस इज पोस्ट एक्सपोर्ट रिप्लेनिशमेंट स्कीम। एडवांस ऑथराइजेशन की ही तरह है, देयरफॉर दिस ऑल्सो इज एप्लीकेबल ओनली ऑन इनपुट्स, बट एडवांस ऑथराइजेशन से थोड़ा ड्यूटी फ्री इंपोर्ट ऑथराइजेशन में पहले आपको फिनिश्ड गुड्स एक्सपोर्ट करने होते हैं, फिनिश्ड गुड्स टू बी एक्सपोर्टेड। अब फिनिश्ड गुड्स में जो आप कंज्यूम किए हैं में पहले मैं इंपोर्ट करता हूं, यूज करके एक्सपोर्ट, एफआईए में पहले फिनिश्ड गुड्स एक्सपोर्ट हुए, अब इन फिनिश्ड गुड्स में हो सकता है एस पर एसआईओएन रॉ मटेरियल ए 5000 यूनिट्स कंज्यूम हुआ, अज्यूमिंग डीएफआईए स्कीम से ये ऑलरेडी अवेलेबल थे। अब आपने फिनिश यू कैन अप्लाई और यू कैन गेट ड्यूटी फ्री इंपोर्ट ऑथराइजेशन ऑफ 5000 यूनिट्स ऑफ रॉ मटेरियल ए पोस्ट एक्सपोर्ट। यह स्कीम है कि जितना इनपुट आपने कंज्यूम कर लिया, गवर्नमेंट वो इनपुट आपको वापस डीएफआईए के थ्रू इंपोर्ट की परमिशन दे रही है। यू कैन गेट डीएफआईए ऑफ 5000 यूनिट्स ऑफ रॉ मटेरियल ए। अब आप इनपुट डीएफआईए में इंपोर्ट कर सकते हैं, कैन बी इंपोर्टेड विदाउट पेमेंट ऑफ बेसिक कस्टम ड्यूटी। अब ध्यान रखो एडवांस ऑथराइजेशन एपीसीजी में हमने लिखा है कोई भी कस्टम ड्यूटी पे नहीं करनी है, लेकिन डीएफआईए सिर्फ आपको बीसीडी सेव करके दे सकता है। देयरफॉर आईजीएसटी जो इंपोर्ट पे लगती है ऑफकोर्स वो पे करनी होगी, और उसका आप ऑफकोर्स क्रेडिट ले सकते हो, ऑफ विच आईटीसी कैन बी टेकन। और ध्यान रखो डीएफआईए में आप एक्सपोर्ट करके फिर ड्यूटी फ्री इंपोर्ट कर रहे हो, देयरफॉर अब आगे और कोई फुलफिलमेंट या एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन नहीं है, वो आपने ऑलरेडी फुलफिल कर दी है। 5000 यूनिट जो रॉ मटेरियल के कंज्यूम किए फिनिश गुड्स बनाने में डीएफआईए के थ्रू आप वापस इंपोर्ट कर सकते हो। एंड इफ यू फील यू डोंट वॉन्ट दिस रॉ मटेरियल टू बी इंपोर्टेड, नो प्रॉब्लम, दिस ड्यूटी फ्री इंपोर्ट ऑथराइजेशन इज ट्रांसफरेबल ऑल्सो, दैट इज यू कैन गिव डीएफआईए टू एनी अदर पर्सन ऑल्सो हु कैन इंपोर्ट रॉ मटेरियल ए 5000 यूनिट्स विदाउट पेइंग बेसिक कस्टम ड्यूटी। सिस्टम या ये बेनिफिट डीएफआईए में अलाउ, बट ध्यान रखना है अनलाइक ईपीसीजी एडवांस ऑथराइजेशन डोमेस्टिक प्रोक्योरमेंट अंडर डीएफआईए, अगर आपके पास डीएफआईए है तो डोमेस्टिक प्रोक्योरमेंट इज नॉट प्रिस्क्राइब्ड और इज नॉट अलाउड, जीएसटी में कोई प्रोविजन नहीं है। जैसे हमने पढ़ा था के केस में ईपीसीजी एंड एडवांस ऑथराइजेशन में वी हैव डन दैट डोमेस्टिकली भी प्रोक्योर करोगे तो सप्लायर के लिए डीम्ड एक्सपोर्ट माना जाएगा, लेकिन जीएसटी में डीएफआईए के होल्डर को अगर आप सप्लाई करते हो तो डीम्ड एक्सपोर्ट नहीं होता, इसलिए डोमेस्टिक प्रोक्योरमेंट डीएफआईए में पॉसिबल नहीं है। यस, डीएफआईए में जो फिनिश गुड्स एक्सपोर्ट करोगे इट हैज टू बी विथ 20% वैल्यू एडिशन। ध्यान रखो हमने एडवांस ऑथराइजेशन में 15% पढ़ा था, डीएफआईए इट इज 20%। कुछ पॉइंट्स है, हाइलाइट्स है जो ऑफकोर्स एडवांस ऑथराइजेशन से थोड़े से अलग है, टू बी लिटिल केयरफुल इन दैट। ऑफकोर्स ये जो एडवांस ऑथराइजेशन और डीएफआईए में वैल्यू एडिशन क्राइटेरिया है, करेक्ट, वैल्यू एडिशन, इस क्राइटेरिया को थोड़ा सा ध्यान रखना है। वैल्यू एडिशन क्राइटेरिया इन एडवांस ऑथराइजेशन डीएफआईए, एडवांस ऑथराइजेशन इट वॉज 15%, डीएफआईए इट इज 20%। एंड ध्यान रखो डीएफआईए में
एडवांस ऑथराइजेशन में हमने पढ़ा था सेल डिक्लेरेशन अलाउड है, बट डीएफआई एसआईएन होना ही चाहिए। अगर नहीं है तो डीएफआई अलाउड नहीं है। सो कितने नोटेबल डिफरेंस हुए एडवांस ऑथराइजेशन से। एसआईएन मैंडेटरी इन डीएफआई, 20% वैल्यू एडिशन इन डीएफआई, ओनली बीसीडी एग्जम्प्ट इन डीएफआई, पोस्ट एक्सपोर्ट स्कीम है डीएफआई, अनलाइक एडवांस ऑथराइजेशन जो प्री एक्सपोर्ट है। अब वैल्यू एडिशन क्राइटेरिया में ध्यान रखना है कि वैल्यू एडिशन एडवांस ऑथराइजेशन 15% है, डीएफआई 20% है। वैल्यू एडिशन में डिनोमिनेटर में हम कॉस्ट लेते हैं और ऊपर हम रेवेन्यू माइनस कॉस्ट लेते हैं, दैट इज मार्जिन इन 200। ये हमारी वैल्यू एडिशन का फॉर्मूला होता है। वैल्यू एडिशन क्राइटेरिया का मीनिंग है कम से कम आपको 15% या 20% वैल्यू एडिशन रखनी है। कॉस्ट में आप कवर करते हो सीआईएफ कॉस्ट या फिर कॉस्ट ऑफ ऑल इनपुट्स अंडर एडवांस ऑथराइजेशन और अंडर डीएफआई। जितने भी इनपुट्स हो गए एडवांस ऑथराइजेशन के हिसाब से समझे तो आपको कॉस्ट में एडवांस ऑथराइजेशन में जितने इनपुट्स है वो सब कंसिडर करने हैं। ये इनपुट्स इंपोर्टेड हो या लोकल हो, अगर एडवांस ऑथराइजेशन में खरीदा तो कॉस्ट में कंसिडर होंगे, प्लस ऑल अदर इंपोर्टेड इनपुट्स जो एडवांस ऑथराइजेशन में नहीं भी लाए हैं वो भी आपको कंसिडर करने हैं, एनी इनपुट गिवन फ्री ऑफ कॉस्ट बाय योर फॉरेन कस्टमर। अगर फॉरेन कस्टमर ने कभी कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट दिया उसके प्रोडक्ट में यूज करने के लिए तो उसको भी आपको कॉस्ट का पार्ट मानना है। अब मिनिमम इस कॉस्ट का 15% या 20% ज्यादा रेवेन्यू होना चाहिए। रेवेन्यू का मीनिंग क्या होगा? रेवेन्यू इज इक्वल टू एफओबी वैल्यू जिस पे आप एक्सपोर्ट कर रहे हो और डीम्ड एक्सपोर्ट कर रहे हो या एसईजेड को सप्लाई कर रहे हो, प्लस अगर कुछ फ्री मटेरियल आया तो उसका भी वैल्यू आपको एक्सपोर्ट की वैल्यू में ऐड करना है, बिकॉज इफेक्टिवली वो फ्री इनपुट भी एक्सपोर्ट हो रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट बाय फॉरेन कस्टमर। सो इफेक्टिवली आपकी रेवेन्यू, अगर वैल्यू एडिशन क्राइटेरिया एडवांस ऑथराइजेशन का देखना है तो रेवेन्यू कम से कम 115% ऑफ कॉस्ट होनी चाहिए। ये वैल्यू एडिशन क्राइटेरिया थोड़ा सा एडवांस ऑथराइजेशन और डीएफआई करते समय ध्यान रखना है, प्लस जब आप एफटीपी मॉड्यूल से पढ़ोगे तो एक पॉइंट और आएगा। आई विल जस्ट गिव अ 2 मिनट ब्रीफ ऑन दैट, यू शुड कवर दैट बिकॉज वंस इन एग्जाम क्वेश्चन केम फ्रॉम दोज पैराग्राफ्स ऑल्सो। न्यू मॉड्यूल ऑल्सो इट वुड बी सिमिलरली प्लेस्ड। देर इज अ टॉपिक इन मॉड्यूल इन फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, इट इज टॉपिक कॉल्ड स्टेटस होल्डर्स। सी ये एक डिजिग्नेशन है जो एफटीपी में डीजीएफटी आपको प्रोवाइड करती है। पेज नंबर 15.35, एज आई सेड सिमिलरली इट वुड बी 8.35 प्रोबेबली इन दी न्यू मॉड्यूल्स। स्टेटस होल्डर्स में 1-star एक्सपोर्ट हाउस, 2-star एक्सपोर्ट हाउस, 3-star एक्सपोर्ट हाउस, लाइक दिस स्टेटस इज गिवन बाय डीजी। स्टेटस को मिलता है जिन्होंने कुछ मिनिमम एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस अचीव की हो। फॉर एग्जांपल 1-star एक्सपोर्ट हाउस बनने के लिए 3 मिलियन एफओबी का एक्सपोर्ट होना चाहिए। 3 मिलियन एफओबी, इट मस्ट बी योर एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस। तो आपको 1-star एक्सपोर्ट हाउस का यू कैन से डीजीएफटी विल गिव दी
status, export performance आपने अचीव किया, you apply to DGFT and DGFT will give you 1-star, 2-star depending on your performance. जितना export किया उस हिसाब से. अब इस book में जब आप status holder पढ़ोगे module में, तो दिया है for calculating export performance for 1-star export house, export by IEC holder under following categories shall be granted double weightage. MSMEs को, manufacturing units with BIS, that is Bureau of Indian Standards, units which are in northeastern states, Jammu Kashmir, इन लोगों ने अगर 1 rupee का export किया, तो आप consider करो 2 rupee का export किया, and accordingly you give them these status. करेक्ट. सो ये एक पॉइंट है जो आपको पढ़ना है. प्लस नीचे दिया है प्रिविलेजेस क्या मिलेंगे टू दी स्टेटस होल्डर. ऑफ कोर्स कोई ड्यूटी बेनिफिट नहीं है, बट दे विल गेट जनरल रिलैक्सेशंस. फॉर एग्जांपल वेयर हाउस एस्टैब्लिश कर सकते हैं. अगर इन्होंने SION नहीं है इनके प्रोडक्ट के लिए और अप्लाई किया DGFT को, तो दे विल गेट इट फास्टर नोटिफिकेशन SION ऑन प्रायोरिटी बेसिस इफ यू आर अ एक्सपोर्ट हाउस. Government certainly will recognize because you are a bulk exporter. In FTP is important, you may refer last 4-5 exam FTP questions also, which are anyways given in the module also at the end. So this for us will conclude FTP part also. So FTP is over for your exam. Of course, you can or contact us on the helpline as well.